let's begin with our session today. So talking about UPSC examinations, today the live discussion is on the discussion for UPSC aspirants. So UPSC exam is a prestigious exam. Choosing the best out of lakhs. Therefore, these exams, those who appear for these exams, those who prepare for these exams are looked upon high through a respectful manner, such as UPSC exam, to wo clear hota hai, nahin clear hota hai, wo bahut baat ki baat aa jati hai. But if you are with the UPSC examination preparation, your courage, your preparation, your hard work, your dedication towards stepping ahead itself is admirable. Therefore, the discussion on UPSC examinations here with the live session of with our speakers today, myself, CA Harsha Gangwani Narang, along with FFIT and Impulse, welcomes our speakers, Shri A.K. Khandelwal Ji, IRS, and Shri Sushil Agarwal Ji, IPS. This live webinar is supported by LK Academy. LK Academy is represented by Mr. Latesh Kapadia. These institutes have been training and guiding UPSC aspirants to reach their destined positions. Here, I would like to introduce our speakers today. Shri A.K. Khandelwal Ji, IRS. By qualification, he is MCOM, MA in Economics, MBA from IIM Ahmedabad, LLB. Hobbies are creative writing, singing, traveling. Career, first he was selected in Rajasthan Administrative Service. He worked there for 4 years. Then he was selected for IRS. Work experience of 31 years in Gujarat, Rajasthan and MP. And now he's in Mumbai. So welcome Khandelwal Ji. We are grateful to have you with us. Next, I would like to introduce Shri Sushil Agarwal Ji, IPS, from Surat, Gujarat. He is B.Tech Mechanical Engineering from IIT Delhi. In IFOS, Indian Forest Service, was from 2014 batch, and now IPS, Indian Police Service, 2017 batch. Presently, he is posted as ASP in Palanpur. Have got rank in UPSC not just once, but 4 times. So, welcome Sushil Ji. We are grateful to have you with us for this discussion today. Here, I would like to acknowledge CA Balkishan Agarwal Ji, who has been guiding and mentoring these sessions since long. Now, when I talk about since long, jab lockdown hua tha, we initiated with such ideas wherein he mentored all different sessions from different areas, perspectives to bring up the best expertise, advice to all the public around. So, thank you, Balkishan Ji, for your constant support and cooperation for all these events. So, before we proceed ahead, Balkishan Agarwal Ji, please acknowledge our speakers today before we proceed ahead with our flow of the session. Hello? Yes. Yes, we can hear you. Yeah. Thank you. Thank you very much, Harsha. And we are also very thankful to Khandelwal sir and Sushil sir, jinhone ye hamare invitation ko accept kiya. Aur jo UPSC ke jo bhi students aage IAS, IPS aur IRS aur baki sabhi ki taiyariyan kar rahe hain, unko guidance dene ke liye ready hue. So we are very thankful to both the speakers, and we are also thankful to IAS Academy Monica Jain and jo hamare dusre supporter hai, and Harsha also, and all the participants. So thank you very much, and hand over to Harsha. Yeah. Thank you so much, Ji. Well, let's talk. Thank you. Definitely, we have lot many. I would also like to acknowledge Mr. Jay Sharma, who has been into constant conversation to make this event supported by the respective academy. So thank you, Jay, for your constant support. So here, let us begin with the flow of our today's webinar, today's session. Now, to talk about
the flow. The first will be having the question answers round, wherein we'll be having conversations with our speakers, esteemed speakers. Thereafter, we'll be having the ground open for the audience to ask any questions. And thereafter, we are going to have rapid fire round with our esteemed speakers to know more about them. And conclusion, and followed by conclusion. So here we go. Now, my first conversation, let us start with the basics of UPSC. So if I ask Shri A.K. Khandelwal ji, please mention what are the basic criterias of UPSC examinations, such as age, minimum qualifications, number of attempts, and so on. So Khandelwal ji. I think I'm supposed to provide an option for the unmute. I'll just check for it. Yeah. Yes. Am I audible? Yes, yes. Yeah. Audible. First, Harsha, I would like to know that how many participants are there who are aspiring for IAS UPSC examination? Could you give a rough number of people who are online in this webinar? Yes. So in total, the number of participants present in this webinar right now are 88, sir. 88, it's a good number. Can I also have that some of the participants who have already appeared for preliminary examination, like in the last 2 year, 1 year? So any of participants, we have some idea? So or any participants can say, raise their hand and say that, yes, we have appeared for exactly. That. So participants, you can put up your response through chat box, because I think all of you will not be able to unmute yourself at the time. So chat box, may please put up your response. Before we get this number or exact person who has appeared, that I would like to have my conversation with the both English and Hindi, because I think it's a mixed crowd. So, the basic purpose of this webinar is to make people understand and to help them in cracking this examination. Right. So first, I will say that it is a combined examination, which people are just having a misgiving that it is for IAS, IPS, IFS only. There are not many other services also. जो कि इस उस स्ट्रीम के थ्रू इस कॉमन एग्जामिनेशन के थ्रू आते हैं, जैसे कि इंडियन पहले इंडियन रेलवेज के भी बहुत सारे स्ट्रीम आते थे, अब शायद उनको सेपरेट किया है. कस्टम एंड एक्साइज है, इनकम टैक्स है, और फिर इंडियन इंफॉर्मेशन सर्विस है, ऑडिट एंड अकाउंट सर्विसेज है, एंड CISF है, इंडियन पोस्टल सर्विस है, और वो सर्विसेज भी ग्रुप ए सर्विसेज हैं और उनमें बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज उनमें भी है. सो रफली एक नंबर अगर लें तो हम 900 से 1000 के करीब इंटेक होता है हर एग्जाम में. एवरी ईयर ये एग्जाम होता है. डेट्स भी फिक्स हैं, जून और अक्टूबर नवंबर ऐसे डेट्स फिक्स होती हैं. अभी कोविड के कारण थोड़ा सा वो पोस्टपोन हुआ है. तो इस एग्जाम में मिनिमम एज इज 21 और मैक्सिमम इज आई थिंक 30 प्लस 5 ईयर्स फॉर रिजर्व कैंडिडेट्स, वो एक होता है. फिर इसमें थ्री स्टेज एग्जामिनेशन है. फर्स्ट स्टेज इज विच इज कॉल्ड प्रिलिमिनरी, विच इज फॉर स्क्रीनिंग. लाइक एक रफ आइडिया लें कि 9-10 लाख लोग जो हैं प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन लेते हैं, उनमें से सपोजिंगली 1 लाख ने नहीं अपीयर हुआ, तो एक रफ आइडिया एक ऐसा लगता है. उसमें से फिर मेंस के लिए जो सेलेक्ट होंगे तो वो स्क्रीन करके उनको एक तरह से निकाल दिया जाएगा कि दीज आर द पीपल हु हैव क्वालिफाइड. तो वो लोग मेंस के लिए क्वालिफाई किए हैं, वो मार्क्स जो उसमें प्रिलिमिनरी में आए हैं प्रिलिम्स एग्जामिनेशन में वो काउंट नहीं होंगे. दिस इज फॉर द पर्पज ऑफ स्क्रीनिंग ओनली. तो स्क्रीनिंग इज द फर्स्ट स्टेज, जो क्लियर करने के बाद फिर आप मेंस के लिए आते हैं. तो प्रिलिम्स में दो तरह के सब्जेक्ट होते हैं, एक तो जनरल स्टडीज होता है और एक सी सेट होता है. सी सेट इज फॉर क्वालिफाइंग, और जनरल स्टडीज है जो 200 मार्क्स का है, उसमें आपको स्कोर करना है. अगर उसने स्कोर रफली अगर 50% ही कट ऑफ मान के चले, 50% जैसा 200 में से अगर 100 मार्क्स कोई ले आता है स्टूडेंट, आई थिंक सेफली ही कैन बी श्योर कि वो मेंस में बैठ पाएगा. तो
हम कई बार क्या होता है, स्टूडेंट्स पहले उसकी मेंस की तैयारी और सब करते हैं, वो भी स्टेज आती है, लेकिन उससे पहले आपको अगर आपने प्रीलिम्स ही क्लियर नहीं किया तो वो सब तैयारी का कोई मीनिंग नहीं रह जाता। तो यू शुड हैव परफेक्ट प्रेपरेशन फॉर प्रीलिम्स। उसके बाद मेंस आता है, तो मेंस में जो 9 सब्जेक्ट्स हैं उसमें 2 तो एक इंडियन लैंग्वेज है और एक इंग्लिश है, वो भी क्वालिफाइंग है, उनको काउंट नहीं होता, 300 मार्क्स के होते हैं। उसके बाद 7 सब्जेक्ट्स हैं, उनमें एक ऐसे का सब्जेक्ट है और 4 जनरल स्टडीज के सब्जेक्ट हैं और 2 होते हैं ऑप्शनल के। तो एक ऑप्शनल सब्जेक्ट लेना पड़ता है, और उसमें पहले जो मैं बताऊं, अगर मैं सुशील इसमें ज्यादा कंट्रीब्यूट कर सकेंगे, पर मैं बता, तो हमारे टाइम में 2 ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हुआ करते थे, तो बहुत बार, और उनमें था कि ये कॉम्बिनेशन आप नहीं ले सकते, ये आप ले सकते हैं। अभी ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। इवन बहुत सारे लोग लैंग्वेज के पेपर लेते हैं, जैसे गुजराती लिया तो पहले एक रिस्ट्रिक्शन आया था कि अगर आपने ग्रेजुएशन में पढ़ा है सब्जेक्ट तो ले सकते हैं, अदरवाइज नहीं ले सकते, पर वो रिस्ट्रिक्शन भी हटा दिया है। तो बहुत सारे जो लोग हैं, जैसे उड़िया सब्जेक्ट लिया, किसी ने तमिल, मलयालम, जो भी हमारी जितनी भी 8 शेड्यूल में जो भी लैंग्वेजेज हैं, कोई भी वो लैंग्वेज भी ले सकता है। बट ये कि आपको उसमें एक्सपर्टीज आपका होना चाहिए, ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन किया, तो नेचुरली दोज कैंडिडेट्स आर बेटर ऑफ। तो इस तरह के सब्जेक्ट्स लेके उनके सभी के मार्क्स 250 ईच होते हैं, तो 7 सब्जेक्ट के 1750। उनमें उसके बाद आता है इंटरव्यू के लिए, तो उसमें जो क्वालिफाई करते हैं, जो मेंस के लिए लगभग 10 से 15 हजार के स्टूडेंट होते हैं जो मेंस की तैयारी करते हैं, तो योर रियल कंपटीशन इज विच 10,000 पीपल, 15,000 पीपल। उसके बाद जो हमारा इंटेक 900 या रफली नहीं 1,000 अगर सीट्स हैं जो यूपीएससी से भरी जानी है, तो उनको करें तो 3 टाइम्स उसका करीब करीब इंटरव्यू के लिए आता है, तो 3,000 जैसे वो लोग होंगे, उनका इंटरव्यू का मार्क्स होता है 275। तो यहाँ एक मिथ जो है, मैं उसको ब्रेक करना चाहता हूँ। बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमने रिटेन तो क्वालिफाई कर लिया, लेकिन हम इंटरव्यू में रह गए, इंटरव्यू में हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ। ऐसा कुछ नहीं है, आपका जो रिटेन का मार्क्स है उसका वेटेज आप देखिए 1750, विच इज वेरी हाई देन कंपेरिजन टू 275। तो टोटल 2025 जैसे हो, उसमें से मैक्सिमम जो अभी तक का रिकॉर्ड है, कोई भी जो, अगर मैं आपको एक फिगर दूं, तो जो अनुदीप दृष्टि एक करके 2007 में जो हाईएस्ट अब तक का स्कोर आया है उनका 55% आया है, टोटल 55%, वो करीब 1126 उनका एक स्कोर आया था। उसके बाद एक कनिष्क खेता कटारिया थे 2018 में, उनके 1121 आए। उसके बाद प्रदीप सिंह जो अभी फोर्थ अटेम्प्ट में जो सेलेक्ट हुए 2019 में, तो उनके भी लगभग 50 और 55% के बीच में आए। तो आप ये सोचें कि कोई, बहुत सारे स्टूडेंट जो सोचते हैं कि हमारा तो हमेशा 90% आए हैं, हमारे हमेशा 95% आए हैं, तो वो यहाँ ऐसा नहीं, क्योंकि यहाँ एग्जाम का पैटर्न अलग है। तो अगर आप 50-55% भी अगर लाते हैं, क्योंकि तो एग्जामिनेशन टफ है, साथ साथ उसका जो चेकिंग है वो भी टफ है, तो ये जो पर्पज है प्रिलिमिनरी का, वो है आपकी केवल जनरल स्टडीज और उसकी चेक करना, स्क्रीनिंग करना। मेंस का पर्पज है आपका एप्टीट्यूड, डिसीजन मेकिंग। सब्जेक्ट में केवल आप जनरल स्टडीज में से इंडियन पॉलिटी, तो प्रेसिडेंट के क्या राइट्स हैं, ड्यूटीज हैं, ऐसे इस तरह के नहीं आते हैं, वो क्रिटिकल एग्जामिनेशन करते हैं आपकी एबिलिटी का, आपका क्रिटिकल थिंकिंग का, कि आप कैसे सोचते हैं और कैसे बेसिक आपके पास बिल्डिंग ब्लॉक होनी चाहिए, उसकी सारी नॉलेज होनी चाहिए। उसके बाद हाउ यू क्रिटिकली थिंक, वो इसमें रोल प्ले करता है। आई थिंक दिस इज अ बेसिक, जो सारे एस्पिरेंट्स वैसे जानते भी होंगे, बट मेरा ये जो एक ब्रॉड व्यू देने का ये पर्पज है कि आप समझें, यू आर बीइंग सेलेक्टेड आउट ऑफ बेस्ट ऑफ द बेस्ट, आप एक ऑल इंडिया सर्विस के लिए आप क्वालिफाई करने जा रहे हैं। तो यहाँ कोई लेथार्जी, कोई कैजुअल अप्रोच, या कि केवल अपियर हो रहे हैं आप, वो नहीं है। आप अच्छी तैयारी के साथ अपियर हो, और नथिंग इज इम्पॉसिबल। ऐसे ऐसे लोग, ऐसे ऐसे बैकग्राउंड के, जो शायद हम जो सूरत में रह रहे हैं, जो बच्चे हैं वो इकोनॉमिकली भी अच्छे होंगे, उनकी ऐसी ऐसी कंडीशन में, लोग दिल्ली में रह के 2-2 3-3 साल एक कमरे में 5-5 लोग रह रहे हैं, खुद खाना बना रहे हैं, खुद ये कर रहे हैं, फिर तैयारी कर रहे हैं, कोई न्यूट्रिशन नहीं, कुछ नहीं, सब केवल एक चीज पर ध्यान उनका। तो ऐसे ऐसे करके लोग तैयारी करके निकलते हैं। तो आपका कंपटीशन ऐसे जुनूनी लोगों से है,
यू शुड हैव दैट पैशन फायर इन योर बैली कि मेरे को एक क्रैक करना है. अगर आप में वो नहीं है आप उतना आप, और ऐसा नहीं है कि कोई एकेडमिकली बहुत ब्रिलियंट स्टूडेंट रहा है वो ही इसमें आ सकता है, ऐसा नहीं है. जो ये प्रदीप सिंह की मैं बता रहा हूँ वो हमारे डिपार्टमेंट में इनकम टैक्स में ही इंस्पेक्टर था. इंस्पेक्टर से सेलेक्ट होके फिर IRS बना, फिर IRS से फिर उसने दोबारा एग्जाम दिया, फिर IAS में आया तो, और उसने टॉप किया UPSC को. तो आप मतलब धीरे धीरे ग्रेजुअली आप अपना नॉलेज बढ़ा के अपनी कॉम्पिटिटिव आपकी थिंकिंग को ब्रॉड करके वो आप उसमें कर सकते हैं. तो नथिंग इज इम्पॉसिबल लाइफ से. राइट सर. तो सर ने बहुत राइट ही बताया कि बस वो बर्निंग डिजायर रखो एंड डेफिनेटली कीप गोइंग. साथ ही साथ उन्होंने बहुत एक अच्छा एक कॉमन मिथ जो सबके माइंड में होता है वो क्लियर किया कि जस्ट बिकॉज आपके स्कूल में 1995 आ गए हैं तो आप ये आराम से क्लियर कर लेंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है. I mean, it does, your school marks are irrelevant. Of course, your knowledge is quite relevant. So thank you, sir, for these broad understandings of the basics of UPSC. Sir, ne ye bataya ki 21 to 32 years age limit rehta hai, plus jo OBC ho gayi ya SC, ST, further categories ke liye plus 5 years hote hain. So, Sushil ji, puchna chahenge ki ye jo reservations hai, for the age limit के जो benefits है या जो end seats के final seats के जो reservations है sir, वो कितने हद तक justified है? Yeah, thank you Harsha, thank you for inviting me over here, thank you Khandelwal sir, it's a delight to have met you today, and आपने sir succinctly बहुत ही कम शब्दों के अंदर इस पूरे एग्जाम का जो सार है आपने सारे पार्टिसिपेंट्स के साथ शेयर किया. सो थैंक यू सर फॉर दैट. हर्षा, लाइक एज यू हैव सेड के रिजर्वेशंस जो हमारे कंट्री है उसकी एक सोशल फैब्रिक है, उसका एक लॉन्ग हिस्ट्री रहा है, एंड ये जो है ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स है. जो भी हमारे रिजर्व कैटेगरी के सिटीजन्स हैं, सो दे हैव बी गारंटीड दिस कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स, सो दैट जो भी हिस्टोरिक इम्बैलेंस था उसको करेक्ट किया जा सके. एंड लाइक एनी अदर डिसीजन जो हमारे सोसाइटी और नेशन के अंदर होता है उसके प्रोज एंड कॉन्स होते हैं, बट इसके भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं. लाइक आई रिमेंबर इन माई कॉलेज व्हेन आई फ्रॉम वेयर आई डिड माई इंजीनियरिंग IIT दिल्ली, आई हैड वन ऑफ माई बैचमेट्स हु हेल्ड फ्रॉम वेस्ट बंगाल, एंड ही वॉज वन ऑफ फ्रॉम द वेरी पुअरेस्ट डिस्ट्रिक्ट ऑफ वेस्ट बंगाल. And his family background was also, his father used to work as a casual labor. Aur wahan se, since he was academically bright, since he had the benefit of reservation, he not only came to IIT, he excelled in our college. And now he's doing his, he did his PhD from Switzerland, ZTH University, one of the best universities that is out there. So like any other thing, this also has its positives and negatives. There are a lot of seats that are reserved for the reserve category people, but once you try to understand the entire structure, the entire constitutional framework, ki agar koi cheez di gayi hai to kis liye di gayi hai aur usse kya benefits hote hain, so you try to appreciate it more ki yes, there is a lot of structural correction that happens because of this thing. I have a batchmate right now who was training with me in the Indian Police Service. He started working in 2001. 2001 se wo kaam kar rahe hain. He started as a primary school teacher because his family financial circumstances were such that he had to start joining and start teaching at a tender age of 18 years. Then from there he started building up. Then he gave a lot of different examinations. He rose up to the level of an assistant professor in Osmania University. He was the assistant professor of mathematics. And then at the age of 37, he entered into the IPS. So his story is an inspirational story for millions of people out there, because when he was with us, he was training with me, he was in my squad, but when we got to know his story and his background that he comes in, then you tend to realize the struggles that people go through to achieve what they have achieved in life and the sacrifices that they have to make. And then you appreciate ke, yes, probably the age relaxation also that has been given in this exam is justified for this reason. He entered at the age of 37, but for the region that he hails from, even a single selection from that area can spur the imagination of lakhs of people
lakhs of students will now start appearing and getting cleared from that area. So over a period of time, the entire region जो है वो कहते हैं कि जो काया है पूरे इलाके की वो पूरा बदल जाएगा. तो in that reason one has to see this. Right, sir. So जैसे सर ने बताया, everything has a reason. Of course, the constitution has framed such reservations for the reason as rightly mentioned by sir. सुशील जी, जैसे कंडेलवाल सर ने बताया कि कैसे फिल्टर होता है, 9-10 लाख लोग प्रीलिम्स एग्जाम पे देते हैं, उसके बाद 10,000 से 15,000 मेंस पे आते हैं, पर्सनल इंटरव्यू पे 3,000 जैसे पहुंचते हैं एंड फाइनल्स पे आते हैं. तो इतना बड़ा फिल्ट्रेशन है एंटर पहुंचते पहुंचते, और ये सारे फिल्ट्रेशन में अगर हम आपकी बात देखें तो आप यूपीएससी की एग्जाम देके 4 times आप उसमें रैंक लाए हैं. तो प्लीज गाइड कि क्या स्ट्रेटजीज होनी चाहिए व्हाइल यू फिल्टर आउट वन बाय वन ऑल दीस स्टेप्स टू रीच अप टू द फाइनल डेस्टिनेशन. व्हाट स्ट्रेटजीज यू अडॉप्टेड फॉर एवरी वन ऑफ अस टू नो. Yeah, thank you, Harsha. Thank you for asking that question, because that is one of the most common questions that we encounter whenever any aspirant tends to interact with us. So let me begin by categorically saying that there is no one size fits all approach. Aisa ek solution jo mere liye kaam kiya will not definitely work for every individual. Every individual is unique in its own ways. They have their own strengths and weaknesses. So based on those strengths and weaknesses, you have to assess like where do you stand and what do you want to work upon, and based on that your strategy should be there. Just to begin with, like there are different stages of examination that is there. There is a prelims examination, there is a mains examination, and there is an interview examination. So rather than seeing it as three different examinations, it's actually one integrated examination which tests your skills at different level. If you look at preliminary examination, it's mostly choose the best options that are there. So choose the best options ke andar they tend to see what is your common understanding of a lot of things. Just merely mugging up things or just merely ratta maarne se aap un questions ko kabhi attempt nahi kar paoge. So they tend to check your practical aspects of knowledge, but it's mostly a test of recollection. Okay, yes, something like this has happened, so this should be probably the answer. When you come a level up, that is the mains level, therein you have to write the examinations. It's a physical answer writing test that is seen. So that examination not only tests your answer writing capabilities, but it tests your area of knowledge that comes in that examination is much more wider, and mere recollection will not help you in cracking that stage of this. You have to reproduce also. Apart from recollection, you are supposed to reproduce those things. And the last stage is an interview stage, personal interview stage, as has been mentioned by sir also. So you will, as rightly said by sir Khandelwal sir, ki you will encounter a lot of students that will say ki yaar mera written to nikal gaya tha but main interview mein reh gaya. But let me say that, like, if an interview, there are 3000 candidates who get selected in an interview, so not those 3000 race mein nahi honge. Only 1500 to 1600 candidates will be in race to get a final rank in the top 1000. Because the entire marks is skewed in such a way that there are 1750 marks on one side of your mains examination and just 275 marks of your interview examination. So in that ways, it's your mains marks that matter the most. And though interview ke jo marks hai, those final 30-40 marks, agar dekha jaye to main top 100 mein, top 200 mein aane ke liye ladai un 20-30 marks ki hi hoti hai. So a good interview or a bad interview will land you somewhere between, like, let's just say top 10 to top 200, top 300. But without good marks in your mains, one can never be assured ki uska list mein naam bhi aayega. So that is there. With regards to strategy preparation, for my prelims, I used to focus more on reading a lot of books. Specifically, jo NCERTs hoti hai, so that is like the bread and butter of this examination. क्लास 6 टू क्लास 12 की जो एनसीईआरटीज है, नाउ इट साउंड्स वेरी फनी अगर मैं ग्रेजुएट स्टूडेंट्स को बोल रहा हूँ कि यू हैव टू स्टडी फ्रॉम क्लास 6 टू क्लास 12 की एनसीईआरटी, इवन आई फाउंड इट कि ये क्या हो रहा है. बट व्हेन आई स्टार्टेड रीडिंग दोज बुक्स, तो वी रियलाइज के वो छोटी छोटी जो बुक्स है उनके अंदर बहुत ज्यादा नॉलेज दी हुई है. जब हम स्कूल में उस चीज को पढ़ते हैं तो वी डोंट टेंड टू अप्रिशिएट कि हमें क्या नॉलेज दी जा रही है. बट एट दैट लेवल ऑल्सो, फर्स्ट रीडिंग के अंदर आई वुड अप्रिशिएट इट मोर, सेकेंड रीडिंग के अंदर आई वुड फाइंड समथिंग मोर रिटन इन द सेम टेक्स्ट, थर्ड रीडिंग के अंदर यू फाइंड कि अरे वाह, ये तो उन्होंने कुछ और ही चीज लिखी हुई है.
suddenly you tend to appreciate those books. So that is a must. And apart from that, your current affairs reading for any UPSC participant is like जैसे आप सांस लेते हैं, जैसे आप पानी पीते हैं, जैसे आप खाना खाते हैं, वैसे you should be up to date with your current affairs readings. And it starts with reading the newspaper, watching news debates on news TV channels. And nowadays, a lot of websites also upload their content regularly on a regular basis. So one has to be up to date with a lot of such things and what goes behind those things in order to appreciate this exam. So current affairs also becomes very important in that. And as far as prelims is considered, if any one of you is really serious about cracking this exam, I would suggest that you attempt a lot of test papers. जैसे what I used to do was that after a point of time, knowledge सबके पास होती है. Everyone is very well versed in this examination because you are investing some of the best years of your life. और पढ़ते सब है, but जो differentiation आता है वो उसके execution के अंदर आता है. So once you start giving those test papers, just pick up any two coaching institutes के test papers and get all of those test papers a month or 2 months before your prelims examination. 40-50 test papers होंगे. और उनको बैठ के आप लगा दीजिए बिल्कुल, जस्ट टेक अ पेन पेपर एंड जस्ट स्टार्ट सॉल्विंग देम. एंड वंस यू स्टार्ट सॉल्विंग देम, वंस यू स्टार्ट टू सी के इट्स नॉट जस्ट द नॉलेज दैट इज इम्पॉर्टेंट, हाउ यू यूटिलाइज दैट नॉलेज इन दैट एग्जाम प्रेशर विल डिसाइड वेदर यू मेक इट और ब्रेक इट. सो दैट बिकम्स अ डिफरेंशिएटिंग फैक्टर बिटवीन अ लॉट ऑफ पीपल हु हैव द नॉलेज एंड येट आर नॉट एबल टू क्लियर द प्रीलिम्स एंड अ लॉट ऑफ पीपल हु टेंड टू क्लियर द एग्जाम विद अ लिटिल लिमिटेड नॉलेज इन अ relative sense. So that is one of the most important factors that I would suggest all of the candidates to adopt, and that which I definitely did during my preparation. Right. So as rightly mentioned by the sir, देखिए एक चीज नहीं है जो सबको fit हो जाएगी, but of course he has put up his strategies about the NCERTs, about reading newspapers, current affairs, and of course very important as rightly mentioned at the end, test paper solving actually gives up the confidence. So thank you so much, sir. Now related to बहुत सारे examples हमें मिले दोनों हमारे speakers से कि किस तरीके से कौन से background से candidates ने cross किया हुआ है. So here sir, we would like to know about you. Say Khandelwal ji, जब आप अपना UPSC preparation कर रहे थे, so I'm sure UPSC का preparation is not less than a roller coaster ride. कभी कैसे and कभी कैसे. So we would like to know कि आपका क्या एक चैलेंज आपने फेस किया एंड ऑफ कोर्स आपकी एक इंटरेस्टिंग पार्ट ऑफ योर प्रिपरेशन. सो वी वुड लव टू लिसन फ्रॉम यू द राइड टू योर चैलेंज एंड इंटरेस्टिंग पार्ट ऑफ यूपीएससी प्रिपरेशन. थैंक यू वेरी मच फॉर सुशील फॉर गिविंग दैट काइंड ऑफ इनसाइट व्हिच एनी कैंडिडेट वुड लव टू हियर. Right. Because these are very useful tips, and the tips from a person who has actually cleared it 4 times. So it is something very unique, which you will not find anywhere else. So thank you very much, Sushil, for giving that insight also. I would like to build upon what Sushil has said. There is old saying ki jo dada dadi ki jo baatein hoti hain wo abhi bhi relevant hoti hain. To main dada dadi ki age wala baat karunga ki maine jo exam diya tha 31 years before diya tha, but still the basic things are still relevant. I'd like to build upon the what Sushil has given, the suggestion which I think very useful, rather than how I prepared. Right. So which are very useful till now also. So it would be a mixed answer for how I prepared and what is a candidate should do. Like he has given a very beautiful advice that you should not only solve the question papers of other coaching institute, but also earlier years papers. So it will not be that like GE examination or something NEET examination where the question would come and that would be repeated. All it the questions are very rarely repeated. This will not, but it would be in a different shape. By going through those question papers, you will know what you don't know. So you have to work on that area. So NCERT books give you the building blocks. He has rightly said NCERT books, that advice used to be given at that time also, that was relevant at that time also, now it is also relevant.
NCERT books is the bread and butter for any IAS aspirant. उसको तो पूरा घोट के उनको पी जाना चाहिए, वो 6 से लेके 12 तक की. एक जो मिसनॉमर वो छोड़ देना चाहिए कि मैं साइंस स्ट्रीम से आ रहा हूँ तो मैं इकोनॉमिक्स कैसे समझूंगा. बेसिक सब के आने चाहिए, उसको हिस्ट्री भी पता होना चाहिए, उसको जियोग्राफी भी पता होना चाहिए, उसको इंडियन पॉलिटी, कॉन्स्टिट्यूशन, इंटरनेशनल रिलेशंस, करंट अफेयर्स सब के बारे में पता होना चाहिए. तो ऐसा नहीं है कि वो खाली कुछ चीजों पे ही कि मेरा तो ये स्ट्रांग है. स्ट्रांग होते हैं, हर एक के अपने स्ट्रांग होता है. किसी का कॉन्स्टिट्यूशन स्ट्रांग होता है, इंडियन नेशनल मूवमेंट स्ट्रांग होता है, वो अच्छा लगता है पढ़ने में, तो उसमें बहुत अच्छा आप करिए. पर उसके साथ साथ कोई दूसरी चीज को आप छोड़ नहीं सकते, क्योंकि एवरी मार्क्स काउंट्स. तो इसके लिए जैसे आपको जैसे डेली न्यूज़पेपर्स पढ़ने चाहिए, और एक नहीं दो तीन पढ़ने चाहिए. जैसे इकोनॉमिक टाइम्स पढ़िए आप, इंडियन एक्सप्रेस पढ़िए, टाइम्स ऑफ इंडिया पढ़िए. आपको अगर आपकी लैंग्वेज में अगर जैसे हिंदी में है तो हिंदी में भी वो पेपर्स आते हैं, वो पढ़िए. एक दूसरा आपको पता होना चाहिए कि इतना इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, आपको क्या नहीं पढ़ना है ये भी पता होना चाहिए. उस पेपर में सारी चीजें इंपॉर्टेंट नहीं है, तो अगर आप उसको लेके एक पेपर को अगर पढ़ना चाहे तो पूरा दिन निकल जाएगा, आप नहीं पढ़ सकते. आपको क्या पढ़ना है उसमें वो इंपॉर्टेंट. जैसे एडिटोरियल्स होते हैं पेपर्स में, वो एक स्टोरी कैरी करते हैं, वो स्टोरी ही क्रिटिकल एग्जामिनेशन आपका थिंकिंग का जो है, आपका डिसीजन मेकिंग में, कि आप अगर इस सिचुएशन, जैसे कि सपोजिंगली आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर बात करें जो कि आजकल रेलिवेंट है, वेदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इज गोइंग टू मेक ह्यूमन लेबर आउट ऑफ वर्क. तो एक एक क्वेश्चन है, इस पर कोई राइटअप भी आ सकता है, उस पर क्या क्या एडवांसमेंट हुए हैं, क्या क्या चीज हो रही है. आप उसको जब उनके एडिटोरियल पढ़ेंगे, आप उनके राइटअप्स पढ़ेंगे, तो एडिटोरियल का पेज और इकोनॉमिक न्यूज और ये सब का पेज, ये सबसे इंपॉर्टेंट पेज है. फिर स्पोर्ट्स भी इक्वली इंपॉर्टेंट है. वहां स्पोर्ट्स में आपको पता होना चाहिए कि कौन से स्पोर्ट्स इंपॉर्टेंट, कहां हमारे इंडियन कॉन्टेक्स्ट में क्या है. जैसे कि कोई हमारा वेट लिफ्टिंग में या हमारा आर्चरी में किसने अच्छा किया है, तो वो सब आपको पता होना चाहिए. मतलब उसी टाइम पे आप याद कर लेंगे तो आपको बाद में याद करने में वो रिकॉल करना बहुत आसान हो जाए. ऐसे ही मैगजीन्स पढ़नी चाहिए आपको, जैसे इंडिया टुडे है, आउटलुक है, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल वीकली है, और बहुत दो अच्छी मैगजीन जो सुशील ऑल्सो विल एंडोर्स, जो सब लोग रिकमेंड करते हैं, योजना एक जो एक मैगजीन है जो कि शायद मेरे हिसाब से इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री निकालती है. तो एक तरह से जो गवर्नमेंट का व्यू पॉइंट है, गवर्नमेंट की क्या स्कीम्स आ रही है नई नई, उसके बारे में होता. और ज्यादातर जो, क्योंकि ये जो कैंडिडेट्स हैं सेलेक्टेड, दे विल वर्क इन गवर्नमेंट इन एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम टू इम्प्लीमेंट द गवर्नमेंट पॉलिसीज या फॉर्मुलेट द गवर्नमेंट पॉलिसी. तो उन लोगों को गवर्नमेंट की पॉलिसीज क्या है, गवर्नमेंट का थिंक टैंक क्या सोच रहा है, नीति आयोग क्या सोच रहा है, ये सब चीजें पता होनी चाहिए. तो इन सब के लिए ये जो आपका योजना है, एक कुरुक्षेत्र मैगजीन आती है, वो रूरल एंड पंचायती राज मिनिस्ट्री वो उसको निकालती है. तो ये सब करना चाहिए. एक डाउन टू अर्थ फोर्टनाइटली मैगजीन आती है, उसमें भी ये जो एनवायरमेंट से रिलेटेड इश्यूज आते हैं वो उसमें होते हैं. फिर ऑनलाइन मटेरियल बहुत अवेलेबल है, उसमें आप किसी भी टॉपिक को आप तैयार करना चाहें. आपको पता ये होना चाहिए कि कौन सा टॉपिक रेलिवेंट है, किसकी हमको तैयारी करनी है. रिसोर्स मटेरियल जो हमारे टाइम में जो था, जो मैं आपको शेयर कर सकता हूँ हर्षा, उस समय मैं जैसे जयपुर में रह के पढ़ाई करता था, तो वहां पे बहुत सारी बुक्स, रेफरेंस बुक्स अवेलेबल नहीं होती थी. तो जो बुक सेलर था वो कहता था कि हम 3 दिन बाद दिल्ली से मंगाएंगे, चांद एंड कंपनी से वहां से मंगवाएंगे, ये मिलेगा. आज वो सिचुएशन नहीं है. आप रिमोट से रिमोट विलेज में भी रह के, आप छोटे डिस्ट्रिक्ट में भी रह के, आप सूरत तो एडवांस है, यहाँ पे सब चीजें अवेलेबल. और सबसे बढ़िया अच्छी चीज है कि ऑनलाइन कोचिंग भी है, ऑनलाइन मटेरियल भी अवेलेबल है. तो ये बहुत बड़ी एक जो आज के कैंडिडेट्स के लिए बहुत अच्छी एक चीज हो गई है कि उनको प्रिपेयर करने के लिए मतलब इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं. तो ये मैंने जो अपना किया था, तो मैं समझता हूँ कि शायद कोचिंग जैसा हर एक का रहता है थोड़ा सा कि ये किया होता तो ये होता. मेरा ये कि मैंने सेल्फ स्टडी से ही किया था, बट जैसे उसमें सब्जेक्ट सिलेक्शन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है. तो मैंने क्या एमए इकोनॉमिक्स में किया, तो मैं आज आई वाज थिंकिंग कि इकोनॉमिक्स इज माय स्ट्रेंथ, बट एक्चुअली उतनी तरह से इकोनॉमिक्स की स्ट्रेंथ मेरी नहीं थी और आई शुड हैव नॉट टेकन दैट सब्जेक्ट. देयर आफ्टर इन माय थर्ड अटेम्प्ट आई टुक, मेरा बैकग्राउंड अकाउंट्स कॉमर्स का है, तो कॉमर्स के साथ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन लिया, विच आर कॉम्प्लीमेंट्री टू ईच अदर.
तो उसके साथ जो करते हो आप कौन सा सब्जेक्ट लेते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपकी स्कोरिंग में, तो उसके कारण से मेरा ये जो सिलेक्शन में काफी हेल्प मिली। अगर वही मैंने फर्स्ट या सेकंड में लिया होता तो शायद आई कुड हैव इंप्रूव्ड अपॉन, तो ये एक चीज रहती है साथ। एग्जैक्टली सर, जस्ट लाइक टू बिल्ड अपॉन व्हाट यू हैव सेड, सब्जेक्ट सिलेक्शन जो है दैट बिकम्स अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इन क्रैकिंग दिस एग्जाम, एंड इफ देर आर लॉट्स ऑफ ब्लॉग्स दैट आर अवेलेबल ऑनलाइन एंड वंस यू गेट सीरियसली इनटू प्रिपेयरिंग फॉर यूपीएससी यू टेंड टू रियलाइज दैट नॉट एवरीथिंग इज द सेम, देर आर सर्टेन सब्जेक्ट्स दैट आर गुड, देर आर सर्टेन सब्जेक्ट्स दैट आर बैड, एंड एट द सेम टाइम अ पर्टिकुलर सब्जेक्ट माइट डू गुड इन वन ऑफ द ईयर्स and might do very bad in some of the other years because UPSC has a tendency of managing things on a long time scale. Wo 8-10 saalon mein 15 saalon ke vision point se chalte hain, to for unke liye 15 saal mein unka ek average number of pool of candidates banana hai from each of the subjects. So let's just say this year when you look at the final result you will find a lot of people from sociology or a lot of people from public administration topic. But next year, that suddenly that ratio will change. You will find a lot of people from anthropology coming up. And then there are certain evergreen subjects, like if you look at maths, physics, chemistry. So maths, say you will find a good lot of number of candidates who get some very good marks. So maths mein getting 380 out of 500 marks is not unheard of. Matlab aisa aap har saal itna ek bacche, do bachcho ko milte hai. More than 350 plus or 370, 380 if you are very good. But the same in case of arts subject, if you look at geography, if you look at public administration, 330, 340 ke upar kisi ko nahi milte hai. Like none of them have actually ever scored more than those marks in those subjects. And this is I'm talking in general sense. You will find certain exceptions everywhere. But then if you look at it, toh someone will get disheartened ki yaar main toh arts background se hu ya main commerce background se hu. Toh kisi ko toh mere se 30, 40 marks zyada apne aap hi mil rahe hain. But it's not how it works because you have to look at it from an entirely overall perspective. Ke jo maths wala candidate hai, his syllabus is so huge and the time that he has to invest is so big ke he will not be able to focus on your GS, general studies ke upar focus nahi kar payega, aise mein nahi kar payega. Aur kaafi saare jo mere batchmates hai, wo apne maths ko hi leke itne pareshan rehte hai, from the prelims to the mains perspective, ke unka GS jo hai wo bhagwan bharose jata hai. But as compared to a language optional student, agar aap Gujarati se appear ho rahe ho, agar aap Sanskrit le rahe ho, ya agar aap Kannada se le rahe ho, ya public administration le rahe ho, to unka syllabus bahut chhota hota hai. Like you can cover, if you have read it 3-4 times, to aap pura syllabus ko concise tarike se 1.5 months mein revise kar dete ho. So that leaves you with a lot of time to focus on your other areas also. So that is one of the important areas that you have to be very careful in a subject selection. Like sir said, उनका कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी से हो गया था, इकोनॉमिक्स से नहीं हुआ था, तो कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी happens to be one of the best subjects that is there. उसका जो सक्सेस रेशियो है that is around 4%. अगर 100 candidates appear हो रहे हैं, तो 4% of those candidates will find their name in the final list. I'm talking about 1-2000 rank. वहीं जैसे जो मेरा सब्जेक्ट था फिजिक्स था, I appeared from physics and I also did the same mistake. मेरे सब्जेक्ट का जो सक्सेस रेशियो that is around 1-1.2%. अगर 100 बच्चे अपियर हो रहे हैं तो उसमें से 1.2 या 1.5 बच्चों का ही नाम होगा लिस्ट के अंदर टॉप 1000 में से. सो दैट सक्सेस रेशियो यू हैव टू स्टडी, यू हैव टू लुक एट योर स्ट्रेंथ्स एंड योर वीकनेसेस एंड यू हैव टू केयरफुली एनालाइज कि यूपीएससी किस तरह से ट्रेंड में रिजल्ट दे रहा है. बिकॉज एंड देन वंस यू हैव सिलेक्टेड योर सब्जेक्ट यू गिव इट सम टाइम, बिकॉज हो सकता है एक साल में आपकी तैयारी उतनी ही है और आपके आज इस साल में बहुत अच्छे नंबर आ गए. Then you sit again for next year, you will definitely improve on your knowledge base. आपका knowledge base बढ़ेगा, आपका comfort level उस subject से बढ़ेगा. But suddenly you will see के UPSC ने उस subject को crash land कर दिया है. Like for the same amount of knowledge, when you got 330 marks the previous year, इस साल आपके 260 हो जाएंगे. And you will probably have no reason per se for it. But that's UPSC's way of balancing things out. के इस साल काफी बच्चे आ गए हैं, so next year they will normalize the marks. So what one has to do is that one has to be a little smart while preparing, while choosing your optional subject. Yet at the same time, once you have made the choice, so you have to be a little patient also. Because 2-3 saalon ke andar every subject gets a fair enough chance in UPSC. Aisa koi subject nahi hota jisko wo log depress karke rakhe. They have a very good system of normalization. So that way they ensure that they get students from all the backgrounds. Agar unko ek engineer chahiye, to unko ek MBA background ka student bhi chahiye.
उनको एक एग्रीकल्चर बैकग्राउंड का स्टूडेंट भी चाहिए एंड मे बी दे ऑल्सो नीड अ पोएट अगर कोई लिटरेचर बैकग्राउंड से है सो यूपीएससी ऑल्सो नीड्स दैट कैंडिडेट सो दैट इज द डाइवर्सिटी ऑफ एरिया जहां से वो चूज कर रहे हैं लोगों को सो दैट इज वॉट एड्स टू द स्ट्रेंथ ऑफ दिस सर्विसेज टूडे इफ यू सी दे आर होल्डिंग ऑलमोस्ट ऑल द की पोजिशंस be it in the central government or in the state government. So you need a blend of diverse opinions. Like I am an engineer. If there might be a lot of engineers over here, so hamara ek engineering approach hota hai sochne ka that we think of things in binary terms. It's either zero or it's one. It's either yes or it's either no. But any art student jo hoga, he will be able to tell you ke nahi, life mein things are not binary in nature. There are different shades of any color. तो an art student will probably be able to appreciate कि हाँ भाई कि there are different shades of doing things not only doing the thing matters it's the way you achieve that result that also matters तो वो जो appreciation आता है वो art side से आता है और जो scientific और technical background आता है वो engineering side से आता है तो government दोनों side से candidates को लेती है because they are in a position to choose the best among the best That is why everyone has to be very careful in choosing your subject. Whatever background you come from, there are ample subjects that you can choose. Engineers jo hote hai, they tend to do very good with arts subject. If you look at it, most of the engineers jo hote hai, they tend to opt for public administration or geography or history. Like I said, it's based on their interest and the manner in which that subject is doing. And secondly, sir also said ke you need to focus on all the areas. So UPSC is tricky because you will base your study. You are always cut short of time. तुम्हारे पास हमेशा time का shortage रहता है. It's like every day you will feel के train running train है platform के ऊपर and you are trying to jump in that running train. तुम्हारे पास time का इतना shortage होता है. So then one will try to very economize the various subjects that he is studying or the amount of time that he is spending. But in that also, UPSC is known to give a lot of googlies. Like I remember when I gave one of my prelims exam in 2013. So, tab tak major areas of focus were history, geography, economy, international relations. So, hum sab wo padhte the. There was a very small area of art and culture or environment. So, not many much material was also available in the market because it was a very small area. Suddenly, in that year, out of 100 questions in prelims. UPSC gave 47 questions from art and culture and environment. So if someone has not studied that area at all, he will be at a difficult point exam ke andar, ke bhai main isko attempt kaise karu. So that is also one of the ways of test of UPSC testing you because life mein, whenever you are sitting in such positions, so everything that you know might not happen. There might be some things that you will not know and they will happen and you will have to deal with it. So in that examination also same thing happened because not everyone had studied everything. तो जो नहीं पढ़ के बैठा था उसने तो हथियार डाल दिए कि भाई मेरे से कुछ आता नहीं है मेरा तो कुछ होने वाला नहीं है सो दे वर कम्प्लीटली शैटर्ड बाय द एग्जाम केम और जो पीपल हु आर देयर के यार अब आ गया है लेट्स डील विद इट लेट्स फोकस ऑन व्हाट वी कैन गेट आउट ऑफ इट सो दे अटेम्प्टेड द क्वेश्चंस एंड द क्वेश्चंस वर सच दैट अगर आप उनको ध्यान से अटेम्प्ट करो सो यू नीड नॉट बी अवेयर ऑफ ऑल द फैक्ट्स टू अटेम्प्ट दोस क्वेश्चंस आप फिर भी उनको कर सकते थे सो दोज ऑफ द कैंडिडेट्स वर देयर वो क्लियर हो गए So that is the area that UPSC keeps on judging you about. If you look at this year paper also, UPSC ka jo paper aaya hai, it's a very practical oriented paper. Agar aapne polity pad rakhi hai, agar aapne economy pad rakhi hai, so mere studying will not help you crack that examination. They are looking at a lot of practical aspects, a lot of inbuilt knowledge, or what is your understanding of that subject to arrive at a particular conclusion. So you have to focus on everything. And then once you focus on everything, just if you are very well versed in your basics and all, so in be it any kind of question that might come, kisi bhi tarah ka application question ho, to a large extent you will be able to solve it. And like sir said, material availability jo hai in this age of information technology, I am sitting here in Palanpur, I am interacting with all of you. Most of you are sitting in different cities of this country and yet we are able to connect. Technology has become a real game changer. Like agar aaj aap UPSC mein dekhte ho, earlier there used to be a lot of candidates who came from particular cities. Bhai Delhi se acha selection ho raha hai, Chandigarh se ho raha hai, ya Madras se ho raha hai. But now you will find people coming in from even the remotest part of the country because all you need is a laptop and an internet connection. And most of the coaching institutes jo available hai market ke andar, they have very robust online coaching program also.
So if one is willing to seek guidance from them, so they can definitely reach out to them via the online medium. So that jo balance hai between coaching versus self-study. So if you do not have access to a lot of mentorship, if you do not know what to study, how to study, when to study, so one can definitely take the help of coaching institutes. But yet at the same time, this exam is such that if you are dedicated enough, if you are motivated enough, तो सेल्फ स्टडी से भी बहुत आसानी से निकल जाता है. कोचिंग का एक बेनिफिट ये रहता है कि टू अ लार्ज एक्सटेंट दैट दे विल टेल यू व्हाट टू स्टडी एंड व्हाट नॉट टू स्टडी. लाइक सर सेड, जितना पढ़ना जरूरी है उससे ज्यादा ये भी जानना जरूरी है कि क्या नहीं पढ़ना है, क्योंकि ये तो बहुत बड़ा समंदर है. इफ यू स्टार्ट स्विमिंग विदाउट एनी डायरेक्शन इन माइंड, तुमको जाना था ईस्ट में एंड देन यू रियलाइज दैट यू आर सडनली स्विमिंग इन द वेस्ट डायरेक्शन. सो दैट टेंड्स टू गिव यू सम डायरेक्शन, बट एट द सेम टाइम in this exam, UPSC ke exam mein, coaching institutes will not help you crack that exam at all. One has to be very clear about it. Whatever the coaching institutes will teach you, they will teach you at a basic level. Basically, ek tarike se ye keh sakte hai that there are literate people in the world and then there are UPSC literate people. UPSC literate in the sense ke they have a basic understanding ki UPSC mein kya kya cheeze chahiye hoti hai. That's also basic understanding. But you need to build up on that understanding. And that has to be done by your own self. Coaching institutes jo hai, at the end of the day, they are there to guide you. So they will bring you at a literate level. But literate ke aage jo aapko graduation karna hai, post graduation karna hai, aur you know, knowledge gather karni hai, that is entirely your ball game. So yeah, that's about it. Right. So sir ne kaafi cheeze batai ki kya padhna hai to bahut important hai, but kya nahi padhna hai usse bhi zyada important hai. Because you need to be focused that you are going up with the right direction. आप सही जगह पे जा रहे हैं, वो इम्पोर्टेंट है. तो ये सारी जो चीजें अभी सर ने बताई, उसमें हम हमारा टाइम, डेडिकेशन, वी नीड टू बी डिसिप्लिन टुवर्ड्स आवर रेगुलर कंसिस्टेंट वर्क, ये सब चाहिए. तो अब ये सब करने के लिए हम लोग दिन रात एक कर देते हैं, बिकॉज यू नो वी हैव दैट क्लियर विजन कि हमें वहां पहुंचना है. बट खंडेलवाल जी, आप प्लीज इसकी कुछ बता सकते हैं कि अगर बच्चा एंड ऑफ द डे उसने एक अटेम्प्ट दिया, दूसरा अटेम्प्ट दिया, एंड ऑफ द डे अगर वो किसी भी तरीके से रह जाता है, सो व्हाट गाइडेंस और द बैकअप प्लान द चाइल्ड शुड हैव. फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड एंडोर्स व्हाट सुशील हैज सेड. ही हैज गिवन very useful information and tips for the aspirants. Right. Thank you very much. जो आपका जो question है कि अगर वो नहीं, first जो अपनी एक proverb है that one should not keep all the eggs in one basket. Right. It is still true. I mean, one should not think कि if this UPSC examination is not there, then there would be nothing would be there for me. It is not like that. There are instances where people have prepared for UPSC, and they also appeared for PCS, which is the Public Service Commission, State Public Service Commission. So they, because of that preparation, that high degree of preparation and in-depth knowledge, they could easily crack that PCS examination. So I would advise that and keep on giving examination by preparing, because if the UPSC examination is not a kind of a certain short ki you have prepared this much and then you will definitely be selected. There are so many ifs and buts. Right. There are so many slips between cup and lips, they say. You might have prepared, but that subject, जैसे कि सुशील ने बताया कि वो subject में उस साल उन्होंने शायद थोड़ा restrict किया result को, और आपका उतना अच्छा score नहीं आया, या आप जो GK वगैरह की जो तैयारी की, ऐसे की तैयारी की, you could not do better, या आप उस दिन शायद बीमार हो गए, कुछ हो गया, तो ये not necessarily कि आपको एक बार में select हो जाओ. आप एक बार की तैयारी आपके लिए एक base prepare करती है for future preparations. So you should be confident enough ki not if this time not, then I'll try and get it clear, crack it next time. But at the same time, you should also have a plan B. Like if not this service, then I should prepare for, if I have inclination for administrative service, then PCS state, like in Gujarat, it is a guess.
Gujarat Administrative Service. That is equally attractive service. Say after 10, 15 years, person who is selected in GAIS, he will get a IS cadre. Same is a GPS, Gujarat Police Service. 10, 15 years में वो जो entrant है जो IS, IPS का, उनके equivalent हो जाते हैं. And they also get good promotions. So, उनको उसमें भी ऐसा तैयार रहना चाहिए कि अगर ये नहीं होता, उसके side by side दूसरी तैयारियां भी करते रहना चाहिए. बहुत सारे लोग जैसे कि मैंने भी अपना राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में सिलेक्शन होने के बाद तैयारी करते रहे, उससे क्या होता है फाइनेंशियली सिक्योर भी हो जाता है, आपको फ्यूचर को लेके आप में स्ट्रेस कम हो जाता है, यू आर मोर फ्री. लाइक जिसका मैंने प्रदीप सिंह का एग्जांपल दिया, वो उसने पहले इंस्पेक्टर में सेलेक्ट हुआ, इंस्पेक्टर से फिर आरएएस में सेलेक्ट हुआ, सॉरी आईआरएस में सेलेक्ट हुआ, आईआरएस से फिर वो यूपीएससी टॉप किया. तो ग्रेजुअल ग्रेजुअल करके भी प्रोग्रेस होती है, ऐसा नहीं है कि आप एक साथ ही आप पहले अटेम्प्ट में ही, बहुत रेयरेस्ट ऑफ द रेयर होते हैं जो अच्छा वो पहला अटेम्प्ट उनका होता है ऑन ऑन फेस ऑफ इट, बट उनकी तैयारी 4-5 साल पहले से शुरू होती है. बहुत सारे लोग हैं जैसे जो लोग बिहार यूपी उधर से आते हैं, वो लोगों का विजन क्लियर होता है कि हमको यही करना है, तो वो 10th class 12th class से ही वो शुरू कर देते हैं और जाके कोचिंग या जो भी आपस में लोगों से डिस्कशन, एक हेल्दी डिस्कशन बहुत इंपॉर्टेंट टूल है. आप अपने जो कुलीग हैं साथ में उनके साथ डिस्कस करके, नोट्स एक्सचेंज करके, वो जो डिस्कशन से, ओरल डिस्कशन से जो क्लैरिटी आती है, वो शायद आप अकेले में पढ़ रहे हो, नोट कर रहे हो, उससे कई बार नहीं आ पाती. आपके जो एक ब्रेन स्टॉर्मिंग जैसा हो जाता है, आपके प्रोज कॉन्स क्या है उस टॉपिक के, उसके बारे में आपकी नॉलेज कितनी है सामने वाले की, तो वो उसने कब बोला हुआ चीज आपको बहुत दिनों तक याद रहता है कि उसने ऐसा बोला था उस डिस्कशन में. तो मेरा ये कहना है कि आप के साथ आपका प्लान बी भी होना चाहिए कि इफ यू आर नॉट गेट सेलेक्टेड इन दिस एग्जामिनेशन इन दिस ईयर, यू शुड ट्राई अगेन एंड यू शुड आल्सो ट्राई सम अदर अल्टरनेट सर्विसेज सो यू कैन हैव योर करियर सिक्योर टू सम एक्सटेंट. सर, जस्ट टू बिल्ड अप ऑन व्हाट यू हैव सेड एंड व्हाट वाज द क्वेश्चन पुट अप बाय हर्षा, के व्हाट डू यू डू एज एन अल्टरनेटिव, या फिर हमें क्या अल्टरनेटिव प्लान्स की जरूरत होनी चाहिए इसके अंदर. तो आई रिमेम्बर दैट वन ऑफ द वेरी पावरफुल वर्ड्स दैट वाज सेड एंड आई हैव हर्ड इट फ्रॉम समवन, दैट वाज ड्यूरिंग आवर फाउंडेशनल कोर्स ट्रेनिंग. ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैड कम टू विजिट अस एंड ही हैड इंटरेक्शन सेशन. सो इन दैट सेशन ही जस्ट टोल्ड वन लाइन के हम लोग हमारी लाइफ के अंदर कुछ बनने की कोशिश करते रहते हैं कि यार मैं आईएएस बन जाऊँ, यार मैं आईपीएस बन जाऊँ, यार मैं आईआरएस बन जाऊँ, या फिर अगर मैं आईपीएस में हूँ तो यार मैं आज एएसपी हूँ, मैं एसपी बन जाऊँ, या मैं आईजी बन जाऊँ, या मैं डीजी बन जाऊँ. तो हमारे जो माइंडसेट होता है हमारा टू अ लार्ज एक्सटेंट इट्स गैदर टूवर्ड्स कि मैं कुछ बन जाऊँ, रादर देन कि हमें इसके पीछे भागने के बजाय कि यार मैं कुछ बन जाऊँ, हमें इसके पीछे भागना चाहिए कि यार मैं कुछ कर जाऊँ. कुछ बनने के पीछे ना भागने के बजाय कुछ करने के पीछे हमारा फोकस होना चाहिए. लाइक इफ यू सी देयर आर लॉट ऑफ आईएएस पीपल इन दिस कंट्री, देयर आर लॉट ऑफ आईपीएस फ्रॉम माय सर्विस, इवन फ्रॉम आईआरएस, जो लोग है तो सही सर्विसेज के अंदर, बट एट द एंड ऑफ द डे उनका जो कंट्रीब्यूशन है टुवर्ड्स दिस नेशन बिल्डिंग या फिर बिल्डिंग द सोसाइटी, वो बड़ा सामान्य सा हो पाता है. बिकॉज वो हमारा फोकस वो लार्ज एक्सटेंट है कि भाई मैं कुछ बन जाऊँ, तो तुम बन जाते हो एट द एंड ऑफ द डे, आगे नहीं तो पीछे, 2 साल पहले नहीं तो 2 साल बाद तुम बन जाओगे. बट रादर देन दैट तुम्हारा फोकस होना चाहिए कुछ करने के ऊपर. So if you look at it, हमारी society के अंदर there are a lot of people जो कि services में नहीं है, yet they are contributing immensely to our nation building process. कैलाश सत्यार्थी है, he got a Nobel Prize. अब कितने लोग हैं services में जिनको Nobel Prize मिला हुआ है. If you look at the big industrialist of our country, वो लोग कितने लोगों को employment दे रहे हैं, कि lakhs of people are being employed by the Tatas or the Birlas or the Ambanis. They are also doing a service to this nation. तो कुछ करने कुछ बनने के बजाय अगर जिस दिन हमारा फोकस ये हो जाए कि बॉस मैं कहीं पर भी रहूं, मैं किसी भी फील्ड में रहूं, बी इट इन यूपीएससी, बी इट इन स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन और बी इट इन एनी अदर प्राइवेट जॉब, लेकिन मुझे कुछ बनना नहीं है, मुझे कुछ करना है, तो अपने आप दैट ऑल्टरनेटिव फ्रेम ऑफ माइंड जो तुम्हारे दिमाग में है, दैट पुश दैट ड्राइव्स यू, कि जॉब तो सब लोग कर रहे हैं. इफ यू लुक एट इट, आवर कंट्री हैज मोर देन 4500 IPS IAS officers, there are more than 3600 IPS officers. Tata strength बहुत बड़ा है. लेकिन जब तुम कुछ करने की सोचने लग जाते हो, तो then from that day onwards, वो तो difference है society के अंदर और हमारे nation building process के अंदर, you will start feeling that thing.
सो नेवर गेट डिसहार्टेंड के मेरा एक अटेम्प्ट में नहीं हो रहा, दो अटेम्प्ट में नहीं हो रहा, तीन अटेम्प्ट में नहीं हो रहा है. अगर मैं बेसिक सर्विस फ्रॉम एन इकोनॉमिक्स बैकग्राउंड अगर मैं बेसिक तरीके से बात करूँ, एक तुम्हारा इन्वेस्टमेंट होता है, एक तुम्हारा रिटर्न होता है. सो इफ यू लुक एट थिंग्स फ्रॉम अ रिटर्न पर्सपेक्टिव, इफ यू वांट टू गेट सिलेक्टेड इनटू द सर्विसेज, दैट्स अ बिग रिटर्न इन इटसेल्फ. तो अगर आपको रिटर्न बड़ा चाहिए तो आपको मूल कैपिटल जो है वो कैपिटल भी बहुत बड़ी लगानी पड़ेगी. एंड इस केस में यू आर इन्वेस्टिंग योर यूथ. मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट्स हु अपीयर इन दिस एग्जामिनेशन आर फ्रॉम 20 टू 30 इयर्स ऑफ देयर एज. तो यू आर इन्वेस्टिंग द बेस्ट इयर्स ऑफ योर लाइफ. मतलब ये जिंदगी के साल कभी वापस नहीं आने वाले. वंस यू आर अबाउट 30 यू आर समवन एल्स, वंस यू आर बिलो 20 यू आर समवन एल्स. So you are making a big investment. So you have to be assured कि हाँ ये investment justified है. Because जो मुझे return मिलेगा या जिस platform पे मैं पहुंच सकूंगा इससे, that platform is very big. आप उस platform पे suddenly पहुंच जाओगे जहां से आप चाहो तो आप पूरे district की काया बदल सकते हो. अगर आपके हाथ में है तो आप पूरी society का culture बदल सकते हो. Like one of the major reasons for me getting into the services was Surat के अंदर municipal commissioner थे Mr. S.R. Rao. He was also known as a plague commissioner. Since lot of you are from Surat, so you would know ki 94 ke andar hamare city ke andar plague aaya tha. So at that point of time I was very young, I was 4 years of age, but mereko kuch yaad nahi hai. But when I grew older, I saw my parents talking very fondly of that man. Wo keh rahe ki we also ran away from the city, hum log Surat se bahar dusre shehar ke andar rehne aa gaye the. To keh rahe jab mera shehar hai, mere shehar ke andar jab koi aapda aayi hai, vipada aayi hai, and we all have run away from that, hum log wo shehar chhod ke bhag gaye. वहाँ पे देयर इज अ मैन हु कम्स फ्रॉम आउटसाइड, ही वाज एन आउटसाइडर फ्रॉम सूरत, एंड ही टुक अप दिस इनिशिएटिव टू क्लीन अप द एंटायर सिटी. और उन्होंने बैठ के हमारे शहर की सफाई करी है टू द एक्सटेंट दैट आई डोंट नो इफ यू ऑल नो और नॉट नो, फ्रॉम 14 इयर्स इन अ स्पैन ऑफ 14 मंथ्स द सिटी व्हिच वाज अफ्लिक्टेड बाय प्लेग. ये एक बहुत ही शर्मनाक बात है कि हमारे मॉडर्न एज के अंदर प्लेग जैसा डिजीज आ रहा है. बिकॉज इट इज मोस्टली बिकॉज ऑफ गार्बेज, गार्बेज की वजह से ही प्लेग आता है. द सिटी व्हिच वाज अफ्लिक्टेड बाय प्लेग, it became the second cleanest city in the entire country after Chandigarh in a just span of 14 months. So you can imagine the platform that these services provide you, the impact that you have on the psyche of the people. So jab tum wo kuch karne ki sochne lag jaoge, to you automatically will start working towards all these things. At the same time jo platform hai, once you realize the importance of this platform ki main आज यहाँ पे इस लेवल पे पहुंच जाऊंगा, दैट आई कैन कंट्रीब्यूट इन अ मच मोर मैन इन अ मच ग्रेटर वे टू द सोसाइटी. तो ऑल दोज एफर्ट, इयर्स ऑफ हार्ड वर्क जिसकी हम बात कर रहे हैं, हम उससे हताश हो जाते हैं या हम उससे डिप्रेस हो जाते हैं. एवरीवन फील्स द सेम थिंग एट द एंड ऑफ द डे. अगर आप किसी कमरे में बैठ के पढ़ाई कर रहे हो, आप 12 घंटे पढ़ाई कर रहे हो, तो आपके बगल वाला भी 12 घंटे पढ़ाई कर रहा है, इफ नॉट ही इज स्टडिंग फॉर 14 आवर्स ऑफ द डे, एंड एवरीवन फील्स डिजेक्शन. तो आई हैव गॉट सिलेक्टेड 4 टाइम्स. तो मेरा जो रैंक था, वो जो रैंक मैं चाहता था, वो रैंक नहीं आया था. येट आई केप्ट ऑन वर्किंग हार्ड टूवर्ड्स इट. तो सब उस फेज से गुजरते हैं. एवरीवन फील्स अ लिटिल प्रेशर्ड कि भाई मेरा क्या होगा. एवरीवन फील्स के बॉस मेरे साथ वाले जो थे, मेरे फ्रेंड्स है, दे हैव सेटल्ड इनटू वेरी गुड लाइफ, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं या बहुत अच्छा नाम कमा रहे हैं. तो इसके लिए यही कहूँगा कि भाई अपना टाइम आएगा, यू जस्ट नीड टू डिग इन हार्ड. बिकॉज ये एक इन्वेस्टमेंट फेज है तुम्हारा, तुम इन्वेस्टमेंट कर रहे हो. एंड जो तुम्हारा टाइम आएगा, अपना टाइम आएगा, नॉट नेसेसरली थ्रू सर्विसेज, इफ यू डोंट एंड अप बीइंग इनटू द सर्विसेज ऑल्सो, येट यू कैन मेक वेरी बिग चेंज इन द सोसाइटी. आई हैव ऑलरेडी गिवन यू द एग्जाम्पल ऑफ कैलाश सत्यार्थी, ही गॉट अ नोबेल प्राइज. किसी को नोबेल नहीं मिला होगा, आई डोंट थिंक सो सर, एनीवन फ्रॉम आवर सर्विसेज एवर हैज गॉटन अ नोबेल प्राइज. अब हम कितनी ही देश सेवा कर ले, हम कितनी ही समाज सेवा कर ले, बट उस लेवल का कंट्रीब्यूशन किसी का नहीं रहा है. सो दिस इज जस्ट अ प्लेटफॉर्म. अब वो प्लेटफॉर्म तुम यहाँ से ले लो या फिर तुम कहीं और से अपने लिए प्लेटफॉर्म बना लो, इट ऑल डिपेंड्स ऑन यू. बट रेस्ट अश्योर्ड के भाई वेन एवर यू आर प्रिपेयरिंग फॉर दिस एग्जामिनेशन, वेन एवर यू आर सिंसियरली प्रिपेयरिंग फॉर दिस एग्जामिनेशन, it will give you a lot of insights into a lot of things that are happening around you. Suddenly this is a very good thing that we had shared with our friends, ke hame aankhein to bhagwan ne di hoti hai, so with our eyes it's a sensory input, hum dekh sakte hain hamare aas paas kya chal raha hai. But once you study for this examination, to tum us cheez ko dekh bhi sakte ho aur tum us cheez ko samajh bhi sakte ho. Suddenly a lot of things that are going on in your society start to make sense. Ke you will hear on the news ke there are a lot of tensions going on with China. So you understand ke wo tensions kyun chal rahi hai, because tumko uska historical perspective pata hai, tumko uske geostrategic reasons pata hai, tumko uska future ka plan pata hai ke bhai at what stage that they are trying to go.
So those suddenly those tensions that are going on the LSE are not just tensions ki bhai humne aapas mein golabari kar di hai, but it makes a lot of sense to you. But there's a trade war going on between US and China. So you tend to appreciate more ke wo trade war ka genesis kya hai aur future ke andar wo log kis cheez ke liye jana chahte hain. If you look at the question of Gujarat, तो अभी हमारा स्टेट जो है बहुत ज्यादा कोरोना के पेंडेमिक से गुजर रहा है. तो गवर्नमेंट विल पुट इन अ लॉट ऑफ रिस्ट्रिक्शंस ऑन अस. फॉर अ नॉर्मल मैन दोस रिस्ट्रिक्शंस आर देयर, बट वंस यू स्टडी ऑल दोस थिंग्स यू वुड अंडरस्टैंड इट इन अ बिगर पर्सपेक्टिव के यार स्पेन ने ट्रेजेक्टरी ली थी, यूके ने ट्रेजेक्टरी ली थी, यूएस ने ट्रेजेक्टरी ली थी, हमारी ये ट्रेजेक्टरी ना बने इसलिए हमें इतना पेन मिल रहा है. तो सडनली दिस एंटायर वर्ल्ड स्टार्ट मेकिंग अ लॉट ऑफ सेंस टू यू. वो तुम्हारी जो आंखें हैं वो खुल जाएंगी और खुली हुई आंखों के साथ तुम किसी भी फील्ड में काम करो, वेदर यू आर अ डॉक्टर, यू आर एन इंजीनियर, वेदर यू आर कोई एक आदमी है जिसकी आंखें बंद है, तुम उससे अच्छा ही काम करने वाले हो, बिकॉज जो तुम्हारा माइंडसेट है बहुत ब्रॉडन हो गया है. यू आर नॉट लुकिंग थिंग फ्रॉम जस्ट वन डायमेंशनल. लाइक इफ यू आर एन इंजीनियर यू विल लुक इट ओनली फ्रॉम एन इंजीनियरिंग डायमेंशनल, बट आफ्टर स्टडिंग फ्रॉम दिस एग्जामिनेशन तुमको उसके अंदर उसका इकोनॉमिक डायमेंशन भी समझ में आएगा, अगर तुमको उसके अंदर उसका सोसाइटल इम्पैक्ट भी समझ में आएगा, तुमको उसके अंदर उसकी एक्सेप्टेंस भी समझ में आएगी कि भाई हाउ इजीली दिस विल दिस थिंग विल गेट एक्सेप्टेड इन द सोसाइटी. सो दैट वेज इट इज गोइंग टू हेल्प यू इन वॉट एवर करियर दैट यू चूज. सो या बेस्ट ऑफ लक इन दैट रिगार्ड्स. फॉर अ मिनट आई वुड लाइक टू कम. एंड सुशील ने बहुत अच्छी बात कही कि ऐसा नहीं कि ये एग्जाम देके ही आपका सब कुछ, इसके बिना आप कुछ नहीं कर सकते. सही बात. एस आर राव जी को मैं भी पर्सनली जानता हूं और उनकी स्टोरीज मैंने भी सुनी है कि उन्होंने कैसे किया. ऐसे ही एक संजय सिंह हैं जो इंदौर में, उन्होंने कैसे इंदौर को सबसे मोस्ट क्लीनेस्ट सिटी उन्होंने उसको बना दिया, उनके अपने एफर्ट्स कैसे उन्होंने ऑर्गेनाइज किया, ये सब इंटरेक्शन किए. तो ये देयर सर्टेन पुलिस में भी है, कौन वो जॉर्ज क्या नाम है, आई एम जस्ट फॉरगेटिंग, पंजाब के जो थे, KPS Gill भी थे, जिन्होंने पूरे टेररिज्म को कमर तोड़ के रख दी थी. तो दीज आर आई मीन लीडिंग एग्जांपल्स जो आप विद इन द स्टिल फ्रेम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन आप उनमें रहते हुए भी काम कर सकते हो. जैसे पुलिस में भी है कि एक ऑफिसर आता है तो लगता है कि अब ये लाइन ऑर्डर यहाँ का बहुत अच्छा हो जाएगा. तो ऐसा एक आपका इम्पैक्ट रहता है आपके साथ, एक आपकी रेपुटेशन, आपकी वर्किंग स्टाइल रहती है, तो यू मेक अ डिफरेंस. तो मोदी जी ने जो कहा सही बोला गया. तो आप, मेरा ये मानना है कि जैसे आप सभी को 24 घंटे मिलते हैं, जो भी आप तैयारी करते हैं, जो जो बेस्ट, जो रिचेस्ट पर्सन होगा या जो भी बहुत प्रिविलेज्ड एंडोमेंट के साथ पैदा हुआ होगा उसको भी 24 घंटे मिलेंगे, आपको भी 24 घंटे. वो पुराना जमाना था जब ICS होती थी तो आप केवल इंग्लिश में ही एग्जाम दे सकते थे, अभी तो रीजनल लैंग्वेज में किसी में भी आप. तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि आप इस उन लोगों के साथ कॉम्पीट करके, और आप यू आर बीइंग ट्रीटेड इक्वल. ऐसा नहीं कि आप उसमें दे रहे हैं तो आपको कोई इन्फीरियर समझ रहा है. तो मुझे दो उसकी एक सेंटेंस याद, बेंजामिन फ्रैंकलिन का याद आ रहा है कि आइदर राइट वर्थ रीडिंग और डू समथिंग विच इज वर्थ राइटिंग. तो आप ऐसा कुछ करिए या तो कि उसको लोग आप लिख जाइए जो लोग पढ़े, या आप ऐसा कर जाइए कि जिसके बारे में लोग लिखें या बात करें या उसके बारे में चर्चा करें. तो ये आपके ऊपर है कि आप कहाँ रहते हुए अपना कितना बेस्ट आप देंगे. तो कहते हैं ना कि आप अगर किसी के ग्रोशर भी बन रहे हो, अगर या आपके अगर शहर के मोची भी हो तो, या बार्बर भी हो तो बेस्ट बनिए, जिससे कि लोग जाने कि भाई हाँ ये बेस्ट है यहाँ का. तो आप अपना बेस्ट दीजिए, बेस्ट दीजिए, फिर थिंग्स वुड फॉल इन प्लेस. राइट, थैंक यू. राइट, थैंक यू सर. इसके बाद जैसे CA तो सबसे होता है कि हमारे सर हम लोग ऐसा बोलते थे कि CA पार करना तो बहुत इजी है, असली मेहनत उसके बाद शुरू होती है, या असली मतलब टेंशन उसके बाद शुरू होती है. तो क्या UPSC में भी ऐसा है कि UPSC की एग्जाम क्लियर कर लेते हैं उसके बाद टफनेस लेवल इन टर्म्स ऑफ प्रेशर इन टर्म्स ऑफ ट्रेनिंग बहुत ज्यादा हैवी होता है, और हाउ इट गोज जब हमारा UPSC का एग्जाम क्लियर हो जाता है तो वो जो ट्रेनिंग पार्ट रहता है वो उस पे प्लीज थोड़ा हाईलाइट करिए. दिस क्वेश्चन इज डायरेक्टेड टू मी. यस सर, प्लीज गो. अच्छा, ओके ओके. ये जो एग्जाम्स सेलेक्ट होने के बाद, बिकॉज फ्रॉम डिफरेंट स्ट्रीम्स, डिफरेंट पीपल, डिफरेंट बैकग्राउंड दे हैव कम,
and join the service, which is common service. Like I can talk, share about my, and Sushil can share about his NPA training and all this. Right. So our training, first phase is the foundation course, which is for roughly 6 months. So इसमें सभी services के लोगों को लेके एक common जो constitution, general laws, ये सब के बारे में वो एक training देते हैं to make you harmonized, think in a similar way. So उनको सबको एक ही pattern पे, एक ही knowledge base पे, एक ही testing tools के साथ उनको तैयार करते हैं. वो एग्जाम इतने मुश्किल नहीं होता, वो सब क्योंकि जो यूपीएससी करके आया है उसके लिए इट इज नॉट डिफिकल्ट, बट इट इज टू मेन आइडिया इज टू हैव ए काइंड ऑफ हेल्दी इंटरेक्शन विद द डिफरेंट काइंड ऑफ सर्विसेज, टू नो अबाउट देम कि कहाँ से कितने लोग आए हैं. तो एक अलग तरह का एक एक्साइटमेंट और एक बहुत एक काइंड ऑफ वाइब्रेशन रहता है एटमोसफेयर में जब फाउंडेशन कोर्स होता है, उसको भी पास करना जरूरी होता है. और फिर होता है प्रोफेशनल कोर्स होता है जो कि हमारा करीब 1.5 ईयर का होता है. उसमें हम लोगों को बेसिकली जैसे आई एम फ्रॉम अकाउंटेंसी बैकग्राउंड बट नॉट ऑल आर फ्रॉम अकाउंटेंसी, तो दे हैव टू बी टॉट डेबिट क्रेडिट से लेके पूरा बेसिक से उनको सिखाया जाता है. फिर टैक्सेशन से रिलेटेड लॉज, अदर लॉज से रिलेटेड, साथ के साथ आपके कॉन्स्टिट्यूशन, पॉलिटी, जनरल आईपीसी, इस सब के बारे में भी सब सिखाते हैं. उनके टेस्ट होते हैं, एग्जाम्स होते हैं, यू हैव टू क्लियर दैट एग्जाम. और उसमें भी बहुत सारे लोग रहते हैं जो थोड़ा सा अगर लेथार्जिक होते हैं या नॉन सीरियस होते हैं तो दे कुड नॉट क्लियर द एग्जाम, तो दे हैव टू कम अगेन एंड क्लियर दैट एग्जाम. विदाउट क्लियरिंग दैट प्रोफेशनल कोर्स दे विल नॉट बी गिवन द काइंड ऑफ ए कन्फर्मेशन, दे वुड बी कॉल्ड अंडर प्रोबेशन ओनली. तो ये एक कोर्स रहता है विच इज ऑल्सो is a fun also, fun and learning also, and interaction with people, a different background, different language, different geographical disperse. So people come, you make friends which go with you for lifetime, your batchmates. These are the most kind of a bonding you create within service. So batchmates are, if they're there, they are always helping each other. So this is the course which takes place for police service. There are different type of training. As Sushil will like to highlight that. Yeah, thank you, sir. Thank you for those insights. Sir mentioned, one of the benefits of this getting into this service is that you have your batchmates to fall back upon. जो आपकी friendships or the bonds that you make during your training period. They tend to last a lifetime. When you meet them, like I have seen my seniors ke jo reunions hote hain 15 years, 25 years, 50 years baad bhi wo milte hain, wo jo warmth hoti hai wo still remains even after such a long period of time. So the bonds of friendships are formed not only in your service, but when you do the foundation course across the services. You know someone from the IAS, you know someone from the IRS, or audit and account service mein se kisi ko jante ho, postal service ke mein kisi ko jante ho. So that has a network effect on not only your ability to deliver, but it also brings with you a lot of people from different backgrounds with whom aap interact kar sakte ho. As far as training goes, let me say ke every service has their own requirements. Agar aap IAS mein ho to aapka ek different tarah ka job profile hoga, agar aap IPS mein ho to different tarah ka profile hai, aap IRS mein ho to different tarah ka profile hai. To jo bhi aapki training hogi, it's based on the requirements of the job. So I can say for my training in NPA, the job of police is not only a lot of legal issues, ya fir hamara jo major dealing hota hai wo major hamare criminal side of law ke andar hota hai. So they train us not only in the criminal law, hamara pura jo background hai, they made us pseudo lawyers per se, ke you can compete with the best of the best when you come in the field, but hamara jo job profile hota hai, that also demands a lot of physical effort. So they tend to focus a lot on the physical aspects also. So jab main tha, to I was preparing for a couple of years before getting into the IPS. So every one of you will lose your fitness. Every one of you will not be as fit as you used to be when you enter the services. So you need not worry about it, because wo headache unki hai. Once tum select hoke jana, tumhari headache hai. सिलेक्ट होने के बाद जब तुम एकेडमी में पहुंच जाते हो तो हाउ डू दे प्रिपेयर यू, आपको तैयार कैसे करना है, आपको मोल्ड कैसे करना है, आपको शेपअप कैसे करना है, हाउ टू बिल्ड स्टैमिना, हाउ टू बिल्ड एंड्योरेंस, एवरीथिंग कम्स फ्रॉम देयर एस्पेक्ट.
लाइक एज फार एज माई ट्रेनिंग हमारे इंडोर्स तो थे ही विच वर वेरी हेक्टिक आउटडोर्स के अंदर दे हैव टॉट अस स्विमिंग हॉर्स राइडिंग वी हैड 40 किलोमीटर रूट मार्चेस वहां पे हमको 20 किलोग्राम का रक्सैक लेना होता था 5 केजी की राइफल लेके वी हैव टू वॉक फॉर 40 किलोमीटर एंड दैट टू इन अ टाइम इवेंट देन वी हैव 16 किलोमीटर लॉन्ग डिस्टेंस रन हमें 16 किलोमीटर लगातार भागना होता है सो व्हेन स्पीकिंग ऑफ इट राइट नाउ इवन आई थिंक या इट्स अ वेरी बिग डील बट लाइक एज सर सेड जब तुम्हारे दोस्त वगैरह तुम्हारे साथ में होते हैं तो कहेंगे चल यार भाग लेते हैं तो यू टेंड टू रन अवे रन अलॉन्ग विद देम अगर वो कहते हैं कि अरे यार कोई दिक्कत नहीं है सामान उठाना है बातें करते करते 40 किलोमीटर का रास्ता भी पूरा हो जाएगा सो ऑल दैट ट्रेनिंग एस्पेक्ट दैट गोज इनटू इट द एकेडमी विल टेक केयर ऑफ इट एंड यू नीड नॉट वरी मच अबाउट इट कि वो तो जब तुम वहां जाओगे इन ऑल द एकेडमीज एवरी वन क्लियर्स द एग्जाम सम विल क्लियर इट विद सम डिफिकल्टीज सर ने बताया प्रोबेशन एक्सटेंड हो जाता है वो वापस जाके वो एग्जाम देते हैं But it's the academy that will prepare you up for whatever your job requirements are there. So you need not worry about it. Right. So besides this, आपने बताया कि बहुत सारे criminal cases इन सब में आपकी dealings होती है, तो वो indoor outdoor दोनों training होती है. Can you throw some light on कोई भी एक actual real case जो आपने लिया हो, जो deal किया हो practically with your position? And उसके बारे में कोई भी एक small instance for us to know the real life understanding of your job. Okay. Right now I am in my first posting over here. So before this I just had my training period for 6 months in the district of Amreli. So the first case that was dealt to me by my sir was a case of a murder case IPC 302. So generally just my training में गया हूँ. I have just finished my 10 months of hello yes yes sir your audio yes, sir. I'm just putting the option to unmute yourself please accept it and you'll be able to yes yeah can you hear me now yeah I'm back yeah so that was a IPC 302 murder case. So during that investigation, not only we were able to catch the criminal, but detection ke alawa, aapko criminal ka apprehension bhi karna padta hai. Aapko usko judge ke saamne produce bhi karna padta hai. Then you have to seek further remand for doing further investigations. So generally, all these investigations ke liye jo lock in the time limit hai, that is for 60 days. But we were able to wrap up the entire investigation in 4 days flat. Which at that point of time was a big deal because hamare legal system ke andar this thing is little unheard of if you look at the western concept of law wahan pe whenever you produce an accused in the court of law turant hi uske sath mein aap apna charge sheet submit kar dete ho ki sir ye aapka accused hai aur ye aapka charge sheet hai so I had my boss I had my sp sir guiding me wo mujhe guide karte the ki sushil ab ye kar lo aaj ye kar lo aaj ye kar lo so with his guidance we were able to show everyone ke हम लोग 4 दिन के अंदर भी एक मर्डर केस के अंदर हम चार्जशीट कर सकते हैं एंड व्हेन आई वेंट टू सबमिट द चार्जशीट इवन द जज वाज अ लॉट ऑफ सरप्राइज्ड बट दैट इज अ प्रैक्टिस दैट इज डन इन द वेस्ट और यहाँ पे भी हम वो चीज कर रहे हैं एंड द सेकंड केस दैट वी वर एबल टू क्रैक वाज वी हैड रजिस्टर्ड अ न्यू लॉ हैड कम इन हैज कम इन गुजरात कंट्रोल ऑफ टेररिज्म एंड ऑर्गेनाइज क्राइम एक्ट सो द सेकंड FIR इन द एंटायर स्टेट वॉज लॉज्ड इन माई पुलिस स्टेशन व्हेन आई वॉज अंडर ट्रेनिंग पीरियड I was also the part of the special investigation team SIT which was investigating that case. So that was an offense जिसके नीचे 61 offences already हो चुके थे. Based on those 61 FIRs, हमने एक organised gang के against में एक नया offence register किया था. And some of the offences they had all those offences against them. Be it murder, be it attempt to murder, be it extortion, be it Arms Act, Explosives Act, be it illegal grabbing of land, be it illegal money landing. You name an activity and that gang was involved in that activity but using that law and the provisions that law provides not only we were able to catch all the accused that were there but we were able to take on record all the evidence that was there against them so right now all of them are in jail so this was a new thing that was done during my training so the thing that I want to emphasize by saying this thing is that the most difficult thing that I faced during both these cases was that there is a way that you know how things can be done
and there is a way how things are being done right now. तो जो आपका स्टाफ होता है या जो जनरल प्रैक्टिस होती है वो ये बोल लेंगे कि साहब ये तो ऐसा नहीं हो सकता, ये ऐसा ही होता है और ऐसा ही करते आ रहे हैं. सो व्हेन यू क्वेश्चन देम व्हाई, सो देयर इज नो आंसर फॉर देम, दे विल से कि साहब हम तो ऐसा ही करते आ रहे हैं. सो दैट इज वन ऑफ द मेजर रेजिस्टेंस दैट यू फेस इन एनी फील्ड दैट यू गो. अगर आज मैं पुलिस सर्विस में हूँ तो देयर इज अ पर्टिकुलर वे ऑफ डूइंग थिंग्स कि साहब हम ऐसा ही करते आ रहे हैं. रेवेन्यू के अंदर भी ऐसा होगा कि साहब हम ऐसा ही करते आ रहे हैं. या अगर आपकी प्रिपरेशन आज आप कर रहे हो तो यू विल फाइंड अ लॉट ऑफ पीपल सेइंग कि यार ये तो ऐसा ही होता है या हम ऐसा ही करते आ रहे हैं. बट दैट नेसेसरीली नॉट बी द केस. देयर कैन ऑल्सो बी एन ऑल्टरनेट वे ऑफ डूइंग थिंग्स. तो वी वर ट्राइंग दैट ड्यूरिंग आवर सर्विस जब मैंने मेरे प्रोबेशन में था. सो इन दिस केस वी ट्राइड टू सॉल्व अ मर्डर केस विद इन 4 days and that was very well taken up by everyone there because we got all the evidence that was supposed to be done. Humne DNA evidence karwaya, humne eyewitness ke statements karwaye, we got the 164 statements before the magistrate recorded, humne scene of crime ke panchname se evidences liye hai, and everything was there in those 4 days that could have been done. So that way jo cheez jo tarika hota hai jo hame general pata hota hai ki yaar ye aise hi hota hai, one can always question that method and can do ke bhai what alternate ways se main ye kaam kar sakta hu. जैसे अब आप लोगों के प्रिपरेशन के लिए हाउ इज इट रिलेवेंट इज दैट समवन विल से के यार नोट्स बनाना तो बहुत जरूरी है यूपीएससी प्रिपरेशन के लिए. विदाउट नोट्स यू कैन नॉट क्लियर द एग्जाम एंड ये तो ऐसा ही होता है, ऐसा करना जरूरी है. सो आई कैन गिव यू बाय माय एग्जांपल के आई वाज नेवर कंफर्टेबल इन मेकिंग नोट्स. मैंने बहुत मेहनत करी नोट्स बनाने के पीछे, मैंने बहुत एफर्ट डाला, बट समहाउ आई कुड नेवर फिगर आउट हाउ टू मेक नोट्स और हाउ टू मेक यूज ऑफ गुड नोट्स. So, like I said initially, one size fits all will not work for you. So, I had my seniors guiding me. So, उन्होंने कहा कि ठीक है, तुम अगर notes नहीं बना सकते हो, so you read instead of reading one book, you read 3 books, so that तुम्हारा जो area of knowledge है, वो vast रहेगा. मैं थोड़ा यहाँ से याद रहेगा, थोड़ा यहाँ से याद रहेगा, थोड़ा यहाँ से याद रहेगा. At the end of the day, exam के अंदर तुमको एक ही page लिखना है. You will be well versed with that topic to write one page, and that proved to be benefit for me. I have gotten selected. मेरी rank है 4 बार इस exam के अंदर. वो इसीलिए है क्योंकि I took an approach that was more suitable to me. Rather than doing the way things should be done, there is always a path that they can also be done in this way. And ये आप सब लोगों के लिए खुद के लिए है how you figure those things out. Because हर एक का रास्ता जो है वो different है और किस रास्ते पे चलना है तुम्हें वो choose भी तुम्ही को करना है और उस रास्ते पे कैसे चलना है वो भी तुम्ही को choose करना है. Right. Yes, thank you, sir. तो आपने काफी अच्छे से बताया कि एक चला आ रहा है और क्या करना है. थैंक यू सो मच खंडेलवाल जी. सर प्लीज आप IRS कमीशन ऑफ इनकम टैक्स में किस तरीके से वर्किंग होती है उस पर एक लाइट डालेंगे एंड देन विल कम अप टू सम ऑफ द क्वेरीज आस्क्ड बाय द ऑडियंस. यस सर. आई होप दैट people are not getting bored actually हम लोग डिटेल में काफी डिस्कस कर रहे हैं तो ऐसा नहीं कि उनको लग रहा है कि ऐसा तो नहीं. If they are not getting impatient then I can share few of very briefly. Yes sir, please. IRS means we are supposed to implement the government decision of taxing people, and there is a act, Income Tax Act, which provides you which income should be taxed where and what manner. So people usually tax is not a very pleasant thing. Paying tax and it pinches. it is common knowledge that nobody would like to pay. Would like to reduce the tax burden as far as possible. There are people who, and some of the practitioners also, they suggest ways which are legal ways. And some are not legal ways also. So we have to be alert, and we have to be ahead of them to see what kind of planning they are doing, whether it is a legitimate planning. A legitimate is okay. If not, then we have to be. So in our society, there is a word, parallel economy, black money. Everybody say दो नंबर का पैसा जो होता है उसके बारे में everybody knows about it. So we have to be, because we cannot catch each and everyone. So we have to be selective. कि किस केस को सेलेक्ट करना है किसको. तो वी हैव टू डू रेकी, वी कॉल इट रेकी. रेकी इज गोइंग फिजिकली, नो गोइंग थ्रू द डॉक्यूमेंट्स. वी हैव गॉट इंफॉर्मेशन फ्लो कि समबडी हैज परचेज सम लग्जरी आइटम्स, लाइक किसी ने ऑडी कार खरीदा है, किसी ने मर्सिडीज खरीदा है,
किसी ने अच्छा बंगलो बनाया है, somebody has made in huge investment in insurance policies, mutual funds or something. So we get information from various. We do the data analytics, we do the data mining, and thereafter we focus on certain cases, that these are the cases which we should do. साथ के साथ we have to have market intelligence also, market information कि कहाँ कौन सा एरिया में कौन से पर्टिकुलर ट्रेड में ज्यादा दो नंबर का काम हो रहा है, ब्लैक मनी जनरेट हो रहा है. तो वी हैव टू डू दैट. आई गिव एन एग्जांपल, जैसे एक फाइनेंस कंपनी का केस था, जो एनबीएफसी जो होते हैं नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी, लोगों को लोन देते हैं. तो वो सब उसको कच्चा, जिसको बोलते दो नंबर के, उसमें देते थे. तो आई हैव टू ऑब्जर्व दैट. मैंने अपने स्टाफ को वहाँ डमी एक ग्राहक बना के भेजा कि उनको लोन चाहिए तो कैसे, हाउ दे मेंटेन रिकॉर्ड, बिकॉज वी हैव टू कलेक्ट द एविडेंस. मेन पर्पज ऑफ सर्च एंड सर्वे इज टू कलेक्ट एविडेंस. सो एविडेंस हमको मिलना चाहिए, अगर वो नहीं मिला तो हम बेकार. तो वो कितने बजे आता है, उसकी गाड़ी में ब्रीफकेस रहता है, उसमें सब डॉक्यूमेंट रखता है, ये सब नोटिस करके फिर राइट टाइम पे हम उसको स्ट्राइक करते हैं. जैसे सर्चेज में भी होता है, तो हम एक, अगर हमको एक से ज्यादा प्रमाइसेस कवर करनी है तो एक एनवलप हम देते हैं सर्च टीम को और उसको बताते हैं कि इसको इस पर्टिकुलर टाइम पे ही आपको खोलना है, आपको इस डायरेक्शन में जाना है. उसको मैप दे देते हैं और इस जगह पे जाके आपको ये एनवलप इतना बजे खोलना है, सो दैट आवर स्ट्राइकिंग टाइम रिमेन द सेम. अदरवाइज क्या है कि वो इन्फॉर्मेशन लीक होके दूसरे को जाएगा, तो वो हमारा उसका फेलियर होने के पीपल में रिमूव द एविडेंसेस. तो ये एक चीज रहते है. ऐसे एक बिल्डर के यहाँ पे हमने किया था, तो बिल्डर के यहाँ डमी हमने ग्राहक बना के भेजा था, वो ही रिकॉर्डेड द कन्वर्सेशन कि वो कितना कैश में ले रहे हैं, कितना चेक से लेते हैं, कैसे करते हैं, कब रिकॉर्ड उनके पास कहाँ रखे हैं, ये सब करके फिर हम जब गए और उनको, वो तो डिनाई करते हैं शुरू में कि हम तो नहीं करते हैं, हम ये सब उनको ऑडियो सुनाया, उनको बताया ये एविडेंस है, हम ये आए थे, आपने ये लिख के दिया था, ये आपका रेट्स था, ये आप एक्चुअल आप दिखा रहे हैं 2000 रुपीज, एक्चुअली आप कलेक्ट कर रहे हैं 5000 रुपीज. तो वो उससे फिर करके वी टेक द एडमिशन, रिकॉर्ड द स्टेटमेंट. सो वो सब लीगल एस्पेक्ट फिर उसमें आ जाते हैं. एक मैं बताऊंगा कि एक ब्रेक थ्रू काइंड ऑफ ए विच कैन की एसएससी फ्रेंडली सर्विसेज विच इज अननोन ऑफ, कि डिपार्टमेंट इज नोन फॉर कि भाई कोई हम उसको फैसिलिटेट नहीं करते हैं. पहले ये आई एम टॉकिंग अबाउट 10 years बैक. सो वी स्टार्टेड, वी एक प्रयोग किया हमने, क्या एक्सपेरिमेंट किया कि पीपल वर वेरी वेरी मच पर्टर्ब कि उनके जो रेक्टिफिकेशंस होते हैं, उनके रिफंड्स हैं, वो उनको टाइम पे नहीं मिल रहे हैं. तो हम, हमारे वहाँ पे जैसे 13 रेंजेस, सब रफली अगर हम कहें कि 100 जैसे ऑफिसर्स थे जिनका की रिफंड से लेना देना था. तो वी क्रिएटेड ए सिंगल विंडो सिस्टम. ए सिंगल विंडो वाज क्रिएटेड वेयर एनीबडी फ्रॉम एनी प्लेस कैन कम और किसी भी ऑफिसर से रिलेटेड वो एप्लीकेशन वहां देगा. उसको हम एक यूनिक नंबर देंगे और उसके मोबाइल ट्रैकिंग का उसको फैसिलिटी दिया हमने. उसको मोबाइल नंबर हम देंगे, ये इस मोबाइल पे ये आपका नंबर है, आप ऑनलाइन उसको ट्रैक कर सकते हो आपका किस स्टेज पे पेंडिंग है. वो एप्लीकेशन सीधा कंसर्न ऑफिसर के पास जाएगा. अदरवाइज क्या होता है कि एक हायरार्की होता है कि सीनियर ऑफिसर को जाएगा, फिर जूनियर को जाएगा, फिर उधर जाएगा, तो उसमें बहुत टाइम लॉस हो जाता है. तो उसको देते हैं और उसको हमने 21 डेज का टाइम दिया कि यू हैव टू डिस्पोज ऑफ दिस ग्रीवेंस विद इन 21 डेज. तो इट वॉज हेल्ड बाई ऑल अथॉरिटीज. और जगह भी फिर वो पूरे गुजरात में स्केल अप किया, रिप्लीकेट किया और हमारे बोर्ड ने इसे अप्रिशिएट किया, हमको अप्रिशिएशन लेटर उसका दिया. तो ये हम उसको कह सकते हैं कि ये आपके अपने फील्ड में भी जाके आप बहुत कुछ कर सकते हैं. और आप चाहें तो जैसे कि सुशील ने बताया कि देर आर अदर वेज विच कैन बी ए बेटर वे रादर देन विच इज द ऑर्थोडॉक्स एंड लेट डाउन वे कि हम तो इसी तरह से करते हैं. तो आपको आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग करके आप यूनिक वे भी निकाल सकते हैं. बट ऑफ कोर्स यू हैव टू बी विद इन लिमिटेशन, विद इन 4 corners ऑफ लॉ एंड विद योर अप्रूवल ऑफ योर हायर अथॉरिटीज, बिकॉज अगर उनका नहीं अप्रूवल है तो यू कांट इम्प्लीमेंट एनीथिंग. राइट सर. सो नाउ लेट्स प्रोसीड अहेड विद जो ऑडियंस ने, स्टूडेंट्स ने, कैंडिडेट्स ने जो चैट बॉक्स में पुट किया था 1-2 क्वेरीज.
एक था बेनिफिट्स ऑफ एनसीसी, कोई कैंडिडेट पूछना चाह रहा था. सो ईदर ऑफ द स्पीकर प्लीज रीप आउट द आई थिंक सुशील वुड. यस सर. लाइक एनसीसी इज नेशनल कैडेट कॉर्प्स और दिस इज वन ऑफ द सर्विसेज दैट इज मेड अवेलेबल पैन इंडिया अक्रॉस. तो एनसीसी के डायरेक्ट बेनिफिट्स यूपीएससी के अंदर नहीं है कि हमारे जो एग्जामिनेशन प्रोसेस है दैट इज वेरी क्लियर के ऑल यू नीड इज अ ग्रेजुएशन डिग्री टू अपियर इन दिस एग्जामिनेशन. एनी अदर एडिशनल क्वालिफिकेशन दैट यू हैव और यू मे हैव नॉट विल हेल्प यू इन डिसाइडिंग कि अगर आप एनसीसी के बैकग्राउंड से हो तो यू विल हैव अ मोर चार्म फॉर द यूनिफॉर्म सर्विसेज. यूनिफॉर्म के लिए जो आपका चार्म है, यूनिफॉर्म के लिए जो आपकी निष्ठा है वो ज्यादा होगी. बट अगर आप एनसीसी के हो तो मे बी यू विल हैव सम एडवांटेज इन एन इंटरव्यू बोर्ड इफ द इंटरव्यूअर इज लाइक के इट्स गुड दैट यू हैव डन इन एनसीसी. बट अपार्ट फ्रॉम दैट कोई ज्यादा बेनिफिट इसके अंदर तो नहीं है. यस यू विल बी बेटर इन अ बेटर फिजिकल शेप व्हेन यू अराइव एट द एकेडमी. बट लाइक आई सेड वो एकेडमी सबको ठोक पिट के बराबर कर देती है. दे विल मोल्ड यू इन शेप इन नो टाइम. So even if you have not done NCC, it's not a big deal. And if you have done, तो yes, आपका थोड़ा psychological bent of mind है कि आप uniform services के लिए आओ, तो that's a good thing. All right. So the next thing, one of our candidate has asked, if a candidate wants to start preparation after 12, what should he or she do? This is one of the question. I think the speakers already answered, but sir, still we can just brief out as it is asked by one of our candidate. I would say that after 12, you have to first become graduate. So if you have particular subject in mind that you are interested in that subject, you like or love that subject, and then you want to go for UPSC and a competitive examination. So definitely you should select that subject and start preparation for that. But now, as of today, optional subject marks are only 500. In comparison to that, other marks are 1 to 50. So it is not the optional subject which is important. Other general knowledge. So after 12, you should start reading material. You should be voracious reader. आपको साइकोलॉजी के भी, आपको इकोनॉमिक्स के भी, आपको हिस्ट्री से, ज्योग्राफी से रिलेटेड सब चीजों को पढ़ने का आपका एक इंटरेस्ट आपको डेवलप करना चाहिए. इंटरेस्ट फॉर नॉट विद बर्डन बट एक एक उसके साथ की एंथुजियाज्म के साथ कि आई वुड लाइक टू बिल्ड अप माय नॉलेज बेस. सो वो आपको तैयार करना चाहिए. और ऐसा नहीं कि ट्वेल्थ के बाद आप कोचिंग करेंगे, इतना लंबा कोचिंग और तैयारी की जरूरत नहीं है. आप धीरे धीरे आपका अपना नॉलेज बेस बढ़ाते जाइए. आपके इंटरेस्ट डाइवर्स इंटरेस्ट रखिए. आप हर चीज में स्पोर्ट्स में भी, क्योंकि स्पोर्ट भी इक्वली इंपॉर्टेंट है जनरल स्टडीज में, उसका भी मार्क्स क्वेश्चंस आते हैं. तो हर चीज में आपका इंटरेस्ट होना चाहिए. बस ये यू शुड बी जैक ऑफ ऑल काइंड ऑफ थिंग. राइट, ट्रू. द फ्लो ऑफ क्वेश्चंस स्टिल गोज ऑन. मेनी ऑफ द क्वेश्चंस कैंडिडेट्स The speakers have already answered, such as NCERT strategy, who discussed over 86th standard to 12th standard. You can shuru mein the first strategy question be put up. So I just want to add one thing. Sushil, जैसे कि उन्होंने बताया कि one size fits all strategy काम नहीं करती है. उन्होंने बताया कि जैसे नोट्स का नहीं वो तैयार करते थे, but on the contrary, I used to prefer preparing with notes. Right. वो क्योंकि मुझे, जैसे कई लोगों को होता है, मुझे लिख के याद करने में मेरे को अच्छा है, जो मैंने लिखा है तो आई एम मोर फोकस्ड. और मैं तरह तरह की जगह, क्योंकि एक साथ में तीन किताब पढ़ी, पर जब एग्जाम के टाइम पे आपके पास प्रिपेयर करने के लिए कुछ घंटे ही होते हैं, फ्यू आवर्स या फ्यू डेज आर देयर, तो आप उसमें से नोट्स होता है तो आप उसको तीन किताब नहीं पढ़ सकते. आप उसको फिर रिवाइज करने में आपको उसकी आसानी रहती है. और बट इट इज अगेन, किसको क्या याद रहता है. जैसे मेरा सन है, वो उसको मैंने कभी नहीं देखा कि नोट्स बना रहा है, कुछ करा. मैं उसको बोलता था कि यू प्रिपेयर विद नोट्स, बट ही नेवर मेड, बट ही डिड वेल. सो ये हर एक के अपने ऊपर है कि आपको कैसे याद होता है. जैसे कि कुछ चीजों को याद करने के लिए, जैसे कि एक्रोनिम्स आप बना सकते हैं. जैसे कि बचपन में आप सब लोगों ने बनाया विबग्योर, कि रेनबो के कलर्स है तो विबग्योर बना लिया, तो यू नीड नॉट टू रिमेम्बर.
जैसे कि आप बोर्ड मास करके मैथमेटिक्स में करते हैं कि ये चीज ऐसे स्टेप बाय स्टेप करेंगे, या जैसे प्लेनेट याद करें तो माय एजुकेटेड मदर जस्ट शोड अस नाइन प्लेनेट्स। तो ये सब स्ट्रेटेजी ट्रिक्स हैं, मतलब छोटी छोटी ट्रिक जो आपको सूट करती हैं तो वो आप उसको कर सकते हैं। जैसे मुझे कुछ चीज याद नहीं आती थी तो मैं एक मिरर के पास वहां पे उसको लिख कर रख लेता था, तो आते जाते बार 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 उसको देखे तो वो चीज फिर ऐसा था कि वो दिमाग से नहीं निकले। बट इट अगेन इट डिपेंड्स अपॉन द पर्सन हाउ ही रीड्स। कई लोग बोल के पढ़ते हैं, बोल बोल के जोर जोर से पढ़ते हैं, कई लोग उसको साइलेंटली पढ़ते हैं, कोई दूसरा बोलता है तो उसको डिस्टर्ब होता है, कई लोग सुन के करते हैं जैसे ऑडियो बुक्स भी आजकल आती हैं। तो ये अगेन आपके ऊपर है कि आप कैसे अपने एग्जाम की तैयारी करते हैं। So like it's a very pertinent point that you mentioned actually, and I can see in the chat box also like someone is commenting that without making notes how can one revise things a day before the exam. बॉस नहीं कर सकते हो एक दिन पहले एग्जाम के, इवन इफ यू स्टडी 24 आवर्स अ डे, जो कि नहीं करना चाहिए, अगर आप करोगे भी तो भी नहीं रिवाइज कर पाओगे। बट लाइक आई सेड के आई वाज नॉट कंफर्टेबल मेकिंग नोट्स, ऐसा नहीं है कि मैंने ट्राई नहीं किया, मेरे हर अटेम्प्ट के अंदर आई यूज्ड टू पुट इन अ लॉट ऑफ एफर्ट टुवर्ड्स राइटिंग एंड मेकिंग नोट्स, बट समहाउ आई कुड नेवर फिगर आउट कि भाई नोट्स अच्छे नोट्स कैसे बनाए जाते हैं, उनका यूज कैसे करते हैं। तो मैंने अपना रास्ता दूसरा निकाल लिया। So the point that I wanted to share with that was that के आपको आपके strengths और weaknesses के हिसाब से जो रास्ता ठीक लगे आप उस रास्ते पे चल पड़िए, क्योंकि मंजिल तो हर रास्ते से होके निकलती है। Right. I have met a lot of my batchmates in foundation course training, even in IPS. Some of them have made very good notes. उनके notes पढ़ के 2-3 साल बाद तक के बच्चे directly clear हो जाते हैं, बिना कोई खुद के notes बनाए वो उनके senior के notes पढ़ के वो clear हो जाते हैं। Like if I take my example, physics ke andar I could not make good, I am my background option was physics. So like I said, I could never make good notes. Maine har chapter ke notes to banaye the, but they were of no use to me before a day before the exam. Ek saal aur 2 saal tak main us raste pe chala, mujhe samajh mein aa gaya ki boss this is not working out. So one of my own batchmates jo mere sister ke saath, to I just took his notes. And as soon as I took his notes, next year I was calling a topper in physics. My marks have suddenly shoot up. So if you have the ability to make notes, definitely notes banaye, because that will help you a lot in this examination. But if you cannot make for some other reasons, so you will have to find some other way to crack this exam. But the exam crack ho jayega. All right. So such questions jo puche ja rahe hain ki main kab se shuru karu third year se ya कैसे शुरू करो, आई थिंक उन्होंने अच्छे से जवाब दे दिया। जस्ट कीप वर्किंग, नॉट नेसेसरली दैट एक दिन में आप कुछ सब कुछ तैयार नहीं कर सकते। आप कीप ऑन बिल्डिंग योर नॉलेज बेस, और नॉलेज लेने से कोई इट इज नॉट नेवर वेस्टेड कि आप पढ़ रहे हैं तो आपका ये वेस्ट हो जाएगा कहीं, वो तो लाइफ में भी काम आती है। कई लोग जो पढ़ के जाते हैं केबीसी में भी आप एग्जाम उसमें भी क्वेश्चंस के आंसर कर सके, ऐसा नहीं है कि वो नॉलेज कहीं आपकी कभी कोई जनरल आप गैदरिंग में भी और कुछ चीज आपको आ जाती है तो इट गिव्स ए काइंड ऑफ ए किक टू यू कि भाई मेरे को आता है, देखो ये चीजें आती। तो जब आप शुरू कर दें, जब सुभाष्य शीघ्रम, जब आप कर दें तभी से ही सवेरा है, आप समझिए। तो जब से शुरू कर दें तब से है, जो चला गया चला गया। अभी आप आज से शुरू करेंगे तो आज से ही आपका राइट करेक्ट। एंड द लास्ट विल कंसीडर अबाउट magazine, people are asking that specify the name of the magazine for them to answer, for them to go through. I think I have spoken about those magazines. Pratyogita Darpan hai, Down to Earth hai, Yojana hai, phir Kurukshetra hai, aur bhi bahut sari hai, jaise Outlook hai, India Today hai. To bahut sari magazines hain jo aap karenge, aur unme bahut relevant topics aate hain. और इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल वीकली है, उनमें भी बहुत अच्छे अच्छे ये आते हैं, तो आप उनको शुरू करिए। इतनी भी पढ़ लेंगे तो आपका नॉलेज काफी बढ़ जाएगा। लाइक सर सेड, वन ऑफ द टू ऑफ द मोस्ट अंडररेटेड मैगजीन्स जो है वो योजना और कुरुक्षेत्र है, क्योंकि वो गवर्नमेंट की तरफ से आती है एंड जो उनका एडिटिंग होता है बड़ा प्लेन सा होता है, तो हम लोग उसको ज्यादा फोकस नहीं करते हैं। बट लेट मी टेल यू, वो दोस टू मैगजीन्स आर वन ऑफ द बेस्ट एज फार एज टू, मतलब तुम्हें उसके अंदर बर्ड्स आई व्यू मिल जाएगा ऑफ व्हाटएवर ऑल द गवर्नमेंट इज थिंकिंग, व्हाटएवर ऑल द गवर्नमेंट इज प्लानिंग।
इफ यू कैन नॉट रीड मच, अगर आपने एक साल पुराने 12 इश्यूज भी ले लिए है दोनों मैगजीन्स के, तो दैट विल हेल्प यू अ गुड स्टेड इन स्कोरिंग नॉट ओनली गुड मार्क्स इन योर पर्टिकुलर सब्जेक्ट, बट जब आप ऐसे राइटिंग भी करोगे तो यू कुड फील द डिफरेंस दैट यू हैव विद अदर कैंडिडेट्स. और ये इंक्रीमेंटल होता है सारी चीजों का. यूपीएससी के अंदर ये एक एक मार्क की लड़ाई होती है. इन एवरी पर्टिकुलर आंसर यू आर ट्राइंग टू गेट हाफ अ मार्क मोर इन वन पर्टिकुलर आंसर. और वो जो हाफ मार्क का डिस्टिंक्शन आता है वो इन्हीं सब सोर्सेज से आता है. तो अगर एक पेपर के अंदर 20 क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं एंड एवरी क्वेश्चन यू टेंड टू स्कोर हाफ मार्क्स मोर, तो आप एक पेपर के अंदर 10 मार्क्स कवर कर रहे हो. जीएस के अपने आप में 4 पेपर होते हैं, तो आप 40 मार्क्स का डिस्टिंक्शन बना के यू आर थ्रू दिस एग्जामिनेशन, आप क्लियर कर जाओगे, नथिंग इज गोइंग टू स्टॉप यू. तो वो जो इंक्रीमेंटल वैल्यू एडिशन होता है, इवन दैट इज मोर इम्पॉर्टेंट, और वो सब इन्हीं मैगजीन्स के थ्रू, इन्हीं सोर्सेज के थ्रू आता है. लाइक आई गिव एन एग्जांपल, लाइक आप, मैंने पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन लिया था, तो उसमें एक ऐसे इंस्टीट्यूट है जो अपनी उनकी भी मैगजीन निकालते हैं, IIPM एक इंस्टीट्यूट है दिल्ली में, तो वो अपना एक जर्नल निकालता है, तो उससे भी आप बहुत सारे जो आर्टिकल्स हैं, बहुत सारे जो व्हाट द थिंक टैंक इज डूइंग, क्या उसमें पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में क्या नए ब्रेक थ्रू रिसर्च हो रही है, या क्या राइटअप्स उसमें आ रहे हैं मैनेजमेंट थ्योरीज पे, तो ये सब चीजें उसमें बहुत मिलती हैं. जैसे ऐसे आपने मान लो लिटरेचर लिया है, तो जैसे आपने किसी ने सपोजिंग हिंदी लिटरेचर लिया है, तो हिंदी पे जो ज्ञानपीठ और इससे रिलेटेड बहुत सारे जो मैगजीन्स हैं उनमें नई कविता नई कहानी क्या उसमें चल रहा है, तो वो चीजें आप उन मैगजीन से, आप तो मैगजीन्स आर गिविंग यू द काइंड ऑफ ए करंट पर्सपेक्टिव. और एक और चीज जो होती है जो गवर्नमेंट पब्लिकेशन में होती है कि आपके आंसर्स जो होते हैं वो पॉलिटिकली करेक्ट होने चाहिए. एक्सट्रीम व्यूज जो होते हैं आंसर देने में वो ठीक नहीं होता है. आपको दोनों प्रोज एंड कॉन्स लेके एक बैलेंस व्यू पे आंसर देना चाहिए, और ऐसा व्यू जो गवर्नमेंट पॉलिसीज के अगेंस्ट में हो जनरली वो बहुत लाइक नहीं किया जाता है. आप सजेस्ट ही हो सकते हैं, लेकिन बहुत क्रिटिकल होके आप उसको करेंगे तो वो प्रॉब्ली आपके एग्जाम में ज्यादा हेल्प नहीं करेगा. लाइक जस्ट टू बिल्ड अप ऑन व्हाट सर सेड, ये एक बहुत ही जरूरी डिस्टिंक्शन है व्हिच एनी सीरियस एस्पिरेंट हैज टू अंडरस्टैंड, कि हम लोग इस एग्जाम के अंदर आते हैं टू ब्रिंग अबाउट अ चेंज, ब्रिंग अबाउट अ पॉजिटिव चेंज इन द सोसाइटी. और हम हमारे सामने बहुत सारे लोगों को देखते हैं, वी सी अ लॉट ऑफ एक्टिविस्ट आउट देयर जो क्लैमरिंग फॉर चेंज, जो चिल्ला चिल्ला के कह रहे हैं कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए, ये ऐसा नहीं होना चाहिए, ये ऐसा नहीं होना चाहिए. बट प्रॉब्लम्स पॉइंट आउट करना बहुत आसान है. अगर आज मैं यहाँ बैठा हुआ हूँ तो मेरे 50 फीट के अंदर मैं 10 प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाई कर सकता हूँ कि रोड नहीं बना है, कचरा नहीं उठाया जा रहा है, सिक्योरिटी नहीं है यहाँ पे. लेकिन जब तुम इस एग्जाम के अंदर आते हो तो यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट यू हैव सपोज टू गिव सॉल्यूशंस टू दोस प्रॉब्लम्स. तो खाली एक्टिविस्ट अगर आपका माइंडसेट है कि आप बैठे बैठे हर चीज को क्रिटिसाइज ही कर रहे हो, हर चीज को क्रिटिकल एनालिसिस ही कर रहे हो, तो इट्स बेटर टू ज्वाइन एन एनजीओ. आप एनजीओ के अंदर जाके आप सोसाइटी के अंदर पॉजिटिव चेंज लाने की कोशिश करिए. बिकॉज अगर आपको यहाँ आना है और आपको गवर्नमेंट को ज्वाइन करना है, तो यू शुड बी हैव अ मच मोर बैलेंस्ड व्यू कि आप उसका सोल्यूशन कैसे दोगे. और हर सोल्यूशन को देने के पीछे बहुत सारे कंस्ट्रेंट्स होते हैं. आपके पास लिमिटेड अमाउंट ऑफ फंड्स होता है, आपके पास लिमिटेड अमाउंट ऑफ टाइम होता है, आपके पास लिमिटेड अमाउंट ऑफ मैन पावर होता है. यू आर कंस्ट्रेंड बाय अ लॉट ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशंस, क्योंकि आपको जो भी काम करना है अपने रूल्स के दायरे के अंदर ही रह के करना है. सो द डे यू रियलाइज ऑल दिस थिंग्स, नाउ यू विल सी अ लॉट ऑफ एक्टिविस्ट आर देयर के जो कि विल इवन से के डेमोक्रेसी एज अ फॉर्म ऑफ डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इंडिया शुड मूव अवे फ्रॉम इट. एंड इफ एनी यूपीएससी कैंडिडेट इज सेइंग के बॉस डेमोक्रेसी खराब है, हमें डिक्टेटरशिप के पीछे जाना है, तो उसका इस एग्जाम में सिलेक्ट होना बहुत ही डिफिकल्ट है. एंड इवन एज अ सिटीजन ऑफ दिस कंट्री इन अ डेमोक्रेटिक सेटअप, अगर आप बैठ के हर डेमोक्रेसी को क्रिटिसाइज ही कर रहे हो, दैट्स नॉट अ बैलेंस्ड व्यू पॉइंट. सो दैट इज अ डिस्टिंक्शन दैट आई वॉन्ट टू मेक, कि भाई एक्टिविज्म अपनी जगह पे ठीक है, बट यू शुड ऑल्सो टेंड टू हैव दैट सोल्यूशन ओरिएंटेड अप्रोच. और वेन एवर यू राइट आंसर्स एग्जाम के अंदर जब लिखते हो, तो एग्जाम इतना टैक्सिंग होता है कि आपको 3 घंटे के अंदर बहुत कुछ लिखना पड़ता है. ऑन एन एवरेज आपको 3500 to 3600 वर्ड्स लिखने हैं 3 घंटे के अंदर. तो जो आपके अंदर दिमाग में होता है ना, वो आप पेपर के ऊपर उतारते हो. तो बाय रीडिंग दोज आंसर्स आल्सो वन कैन हैव अ ग्लिम्प्स इन योर पर्सनालिटी. और अगर आपकी पर्सनालिटी इज ऑन द रॉन्ग साइड ऑफ लॉ, इफ योर पर्सनालिटी इज ऑन द रॉन्ग साइड ऑफ द वेरियस यू नो कोड ऑफ एथिक्स जो हमारा कह सकते हैं, या हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स है उनके अगेंस्ट में है, या डेमोक्रेसी के अगेंस्ट में है, तो फिर तो एग्जाम में आपका क्लियर होना एंड गेटिंग गुड मार्क्स इज नॉट एट ऑल पॉसिबल.
और ये डिजाइन इस तरीके से किया गया है कि ओनली दोज इंडिविजुअल्स हु हैव अ बैलेंस्ड फ्रेम ऑफ माइंड, कि जो चेंज लाना चाहते हैं रूल्स रेगुलेशंस को समझ के उनको फॉलो करके चेंज लाना चाहते हैं वो लोग इस एग्जाम के थ्रू क्लियर. तो दैट इज वन डिस्टिंक्शन विच सर ऑल्सो मेंशन इज वेरी इंपॉर्टेंट अगर आप कोई भी सोर्स पढ़ रहे हो. एंड आई वॉन्ट टू से दिस बिकॉज आजकल जो टीवी डिबेट्स आ रहे हैं, न्यूज चैनल्स जो आ रहे हैं, उसमें रिटोरिक बहुत ज्यादा होता है. रिटोरिक इन द सेंस के न्यूज एंकर्स चिल्ला रहे हैं बहुत ज्यादा एंड दे आर ट्राइंग टू एनफोर्स देयर ओपिनियन ऑन द पब्लिक एट लार्ज. सो द सेम थिंग इज ऑल्सो हैपनिंग इन अ लॉट ऑफ रिटन कंटेंट जो हमारे पास आ रहा है. इफ यू केयरफुली लुक एट द डिफरेंट न्यूज पेपर्स जो है, सो यू विल नो कि अगर आप हिंदू पढ़ रहे हो तो वो थोड़ा सा लेफ्ट ऑफ सेंटर बात करेगा, अगर आप टाइम्स ऑफ इंडिया पढ़ रहे हो थोड़ा सा राइट ऑफ सेंटर बात करेगा. सो लेफ्ट ऑफ सेंटर राइट ऑफ सेंटर आर टू बैलेंस्ड ओपिनियंस. आपको ये देखना है कि भाई उसमें से एज अ ब्यूरोक्रेट या फिर एज एन एडमिनिस्ट्रेटर जो मोस्ट बैलेंस ओपिनियन है आपको वो लेके चलना है, बिकॉज दैट इज प्रॉब्ली द राइट वे ऑल्सो. क्योंकि दुनिया ना तो पूरी खराब होती है और दुनिया ना ही पूरी सही होती है, बीच के अंदर दुनिया होती है जहाँ पे खराब भी है और सही भी है. तो वाइल रीडिंग ऑल दोज मैगजीन्स एंड न्यूज पेपर्स वन हैज टू बी वेरी केयरफुल कि आप क्या पढ़ रहे हो. Too much of something will definitely tend to bias your views against a particular topic. So whenever you are reading a particular thing, तो आपको analysis करना है कि to what extent ये आदमी जो है ये सही बात कर रहा है. या अगर आप कोई न्यूज टीवी चैनल डिबेट देख रहे हो तो आपको ये समझने आना चाहिए कि ये जो डिबेट है ये खाली टीआरपी को बढ़ाने के लिए बात बोली जा रही है या जो बात करी जा रही है वो लॉजिकल है, वो रैशनल है और मच मोर प्रैक्टिकल भी है. Once you are able to stifle through this, so there is a lot of garbage out there jo aap khud ke andar nahi loge and that will also not come in your examination. And secondly, jo material hai that is humongous, like itni magazines jo batayi gayi hai, ye that in itself is a very big task. Aur to you have to be very careful jo aap select kar rahe ho padhne ke liye, tend to complete that thing. Bhai agar 25 magazines hai to 25 magazines koi nahi padh payega. Aap apne se call lijiye ki bhai mere ko maine overview liya hai har magazine ka, मुझे ये दो मैगजीन अच्छी लग रही है, दिस इज समथिंग विच इज अ वेरी हैव गिविंग अ वेरी बैलेंस्ड व्यू पॉइंट. तो आप उन दो मैगजीन्स को पढ़िए, लेकिन उनको पूरा पढ़िए, उसका हर इशू पढ़िए, रादर देन गोइंग थ्रू फॉर 25 मैगजीन्स. क्योंकि मोर ऑर लेस हर मैगजीन के अंदर कंटेंट सेम ही होगा, थोड़ा सा डिफरेंशिएशन आएगा उसके अंदर. तो ये व्यू आपको लेना है कि आपको कितना पढ़ना है. जिस दिन आपने अपनी जो तैयारी है उसकी एक समय रेखा बांध दी है, आपने एक अपनी बाउंड्री सेट कर दी है कि बॉस मैं इतना इतना ही पढ़ूंगा, इसके ज्यादा आगे बाहर नहीं पढ़ूंगा, आपकी जो तैयारी है वो बहुत सरल हो जाएगी. योर प्रिपरेशन विल बिकम मच मोर मैनेजेबल एंड एट द सेम टाइम इट वुड आल्सो गिव यू अ गुड लॉट मोर रिजल्ट्स. क्योंकि जो आपने अपनी समय रेखा बांधी हुई है आप उसी के अंदर बार बार रिवीजन करिए, फर्स्ट रिवीजन, सेकंड रिवीजन, थर्ड रिवीजन जो आपका हो सकता है, बिकॉज दैट विल गिव यू दैट रिटेंशन पावर जो आपको एग्जाम में रिप्रोड्यूस करने के काम आएगी, मेंस के अंदर काम आएगी, रादर देन रीडिंग अ लॉट ऑफ थिंग्स और लास्ट में कुछ हमें याद नहीं रहे. उससे बेटर ये है कि आप अपने पढ़ाई के दायरे को थोड़ा सीमित करिए बट उसको रिवाइज मल्टीपल टाइम्स. आई थिंक काफी डिटेल में आपने बता दिया उसको. बट इन सब के बावजूद मतलब मैं यही कहूँगा कि बहुत मुश्किल एग्जाम नहीं है ये. आपकी एप्टीट्यूड का टेस्ट है, आपकी डिसीजन मेकिंग का टेस्ट है, आपकी रियल जो नॉलेज है कि किसी भी इशू को थ्रेडबेयर, हाउ यू थिंक, हाउ यू सॉल्व एनी प्रॉब्लम. क्योंकि हम लोग एडमिनिस्ट्रेटर्स को सेलेक्ट कर रहे हैं तो उनको काम ही है कि गवर्नमेंट पॉलिसीज को इम्प्लीमेंट करना एंड टू इम्प्रूव अपॉन द सोशल इवेल्स ऑफ द सोसाइटी एंड हाउ टू गिव मोर काइंड ऑफ ए वेलफेयर स्टेट विच कैन सॉल्व प्रॉब्लम्स ऑफ द पीपल. सो वो हमको उसमें ध्यान में रखना है. बट फिर मैं कहूँगा कि मायूस होने की जरूरत नहीं है, आप मेहनत करेंगे तो डेफिनेटली आप सेलेक्ट होंगे ही, इसमें कोई डाउट नहीं. ऑल राइट, तो अच्छे से कंप्लीट किया और मेजॉरिटी सारे क्वेश्चंस भी आपने सॉल्व करी है, तो ठीक है. अब हम कंक्लूजन पे आते हैं. क्योंकि अच्छा खासा डिटेल डिस्कशन हो चुका है एंड आई एम श्योर कैंडिडेट्स को टू अ ग्रेट एक्सटेंट चीजें समझ में आ गई है और क्लियर हो गई है. बहुत सारी जो चीजें राइटिंग का पूछा था, मैगजीन का पूछा था, वो क्लियर हो चुकी है. एंड अब आगे बढ़ते हुए कंक्लूजन की तरफ जाते हुए फटाफट से एक रैपिड फायर राउंड ले लेते हैं, जिसमें ये स्पीकर्स ने जो हमें इतना सारा समझाया है उनको थोड़ा पर्सनल नोट पे भी जान सके. सो वन लाइनर वेरी शॉर्ट क्वेश्चन, वेरी शॉर्ट आंसर्स में हम रैपिड फायर राउंड को कम्प्लीट करते हैं.
एंड आगे बढ़ते हैं और कंफ्यूजन पे चलते हैं. तो चलिए वन बाय वन खंडेलवा सर जी पहले आपके साथ शुरू कर लेते हैं, फॉलोड बाय सुशील सर जी. हाँ जी, तो यस लेट्स गो अहेड. द फर्स्ट वन, इतनी सारी लंबी कन्वर्सेशन से हमने आपका प्रोफेशनल लाइफ तो बिल्कुल पता चला, लेकिन अगर हम स्केल करना चाहे हाउ कूल यू आर इन मस्ती मजाक, सो 1 to 10 पे सर आप अपने आप को कहाँ स्केल करेंगे? इन रेफरेंस टू व्हाट? 1 to 10? इन रेफरेंस टू हंसी मजाक. हंसी मजाक में आई कैन से आई विल स्कोर 7 to 8. 7 to 8. My family also make fun of me that आपके PJs बहुत होते हैं. All right. One favorite part of your duty. Favorite part of? Your duty. DP. Duty. आपके काम का आपका favorite part. Favorite part I'm not getting you. Favorite duty. Part of duty. Sir, आपका काम हाँ. आपका ड्यूटी कमिश्नर उसको 1 to 10 में कितना लेते हैं? नहीं नहीं, फेवरेट पार्ट, सबसे ज्यादा आपका फेवरेट पार्ट कौन सा है काम? वो ये ले सकते हैं सर्च एंड सर्विस व्हिच इज द एरिया. हाँ ऑलराइट सर, जो आप लोग जिस पोस्ट पे, आपके पास बहुत सारी पावर है, तो अगर एक कुछ ऐसी पावर हो कि आप डिक्शनरी में एक वर्ड एड कर सके, तो वो कौन सा वर्ड होगा? Words are always there. All words are there. Healthy happiness. I mean, जो happiness के साथ health, तो दो को mix करके कुछ ऐसा बनाए. Right. तो हमेशा जब कोई happy देखेंगे तो साथ में healthy भी जरूर देखेंगे. Right. Sir, आपकी favorite childhood memory? Childhood memory. वैसे favorite मतलब pleasant, you want pleasant only? बिल्कुल कोई भी childhood memory. ऐसा होता था कि जैसे मैं in class third, due to marriage in the family, तो I could not appear the exam and I flunked in class third. अच्छा. So my father shifted me from village to city and they took my re-examination and they found me up to mark and they gave me that admission in that school. And in that school outshine all the students, and thereafter there was no looking back. So you can say that happened to me because of failure I got success. Right. And sir, last one. Your message to all those students, candidates who cleared their UPSC exam. Only one message. Yeah, one message. Hard work. But without having any burden on your head. Hard work with pleasure. You study with pleasure. Fun and hard work both together. Thank you so much, sir. Thank you. Sushil Agarwal ji, so let's begin a small rapid fire round with you as well. So again, in your professional life, your profession to a great extent. Now if I ask about how cool you are from the scale of 1 to 10, how much would you rate yourself? I would say, agar mera professional job hai, when I am at work, coolness quotient mera 2 pe hai, because mere job mein ज़्यादा कूल होने का स्कोप नहीं है, बट व्हेन आई एम एट माय होम, व्हेन आई एम विद माय फैमिली, आई वुड से के या समवेयर अराउंड 7-8 में रहता है कूलनेस क्वेश्चन. राइट. नेक्स्ट, इफ यू नीड टू रिमूव वन वर्ड फ्रॉम डिक्शनरी, व्हाट दैट विल बी? आई वुड से इफ अ वर्ड हैज टू बी रिमूव्ड फ्रॉम डिक्शनरी, that would be crime. Agar crime khatam ho jayega society mein se, to it will make my job a lot more easier. It will make everyone's experience a lot more easier. Right. Sir, I know aap on duty mazak nahi karenge, but here I would like to ask you your favorite song. Okay.
I would say mostly my favorite song is one Gulabi Aankhe, if someone you might have. So that happens to be my all-time favorite. Yeah, this is sabka favorite hoga, I'm sure. The next one. So what is better according to you, certificate or experience? I would say both of them have their own importance. A certificate is needed when you want to enter a particular field. Jab aap shuru kar rahe ho, but at a particular when you have done certain things over a period of time, it is your experience that matters. So both of those things are important. And the last one, sir, your message to those who did not clear UPSC exam. My message to them is that don't be disheartened. At the end of the day, UPSC is just a job, and there are millions of jobs out there. Aur ye mere usme bhi maine bola hai ki kuch banne ki ichha mat karo, kuch karne ki ichha karo. To agar hame kuch karna hai to zaruri nahi hai hum UPSC ke raaste se hi wo cheez kare. In whatever field that you are, in whatever work that you are doing, whatever opportunity that you are getting, try to give your best. And in the long run, having interacted with a lot of people in my short experience, I can assure you that life will be much more meaningful, life will be much more happy, like sir said, and life would also be much more healthy. So don't be disheartened, and just always try to keep on doing good work. Thank you so much, sir. Thank you both the speakers. And आपसे सुनने के बाद, I mean, we could realize what great contributions you are giving to our country, and because of it, the system, the management, and the law and order is perfectly maintained at its best. So, Harsha, I would like to add one thing. Yes. You can share my number, and Sushil will also agree his number also. If any aspirant any time would like to have some guidance, personal guidance, which he cannot raise or it could not be answered here. So our numbers can be shared with them so that they can reach out to us and have their guidance. Sure. We would love to and definitely them. I agree with whatever you are saying ke hum log yahan pe pahunche hai it's because someone was out there to help us. Kisi ne hame guide kiya hai, kisi ne hame thoda sa bataya hai, kisi ne hame bataya kya karna hai kya nahi karna hai. And the same we tend to give forward. So any one of you have any doubts, you can message me, you can message sir. And sir, it was actually a delight hearing you. Someone at your seniority level, with all your experience. So sir, wo jo cheez hai, hamara to bhi sab naya naya hai. We are just entering the innings. Aur aap sir apne field ke Tendulkar ho, aapne bahut kuch dikha hai over the years. So sir, it was an absolute delight hearing you. Same here. Sushil, it was really a nice experience sharing dice with you, and the crowd is also must be very benefited by this joint discussion. Right. Thank you. Right. So thank you so much. So we'll be sharing the numbers probably in the respective to your respective teachers, and then you will be able to get the numbers. And thereafter, whenever required, you can definitely ping or message the required speaker for your concerned query, which you feel still can arise in future to get sorted. All right. So here we can come up to the conclusion. And thank you so much, sir. It means a lot. And the candidates who have been constantly putting up your queries, your response, your answers to the chat box, it definitely shows that you were quite focused to whatever message, guidance, and understanding were provided by esteemed experienced speakers related to UPSC examinations. Sir, there is a message in the chat box to share your number here. So can we do it right now, sir? Please. No issue. All right. So, sir, is it possible that we can put it in the chat box itself by respective speaker? You can put it. Yeah. No issue. Yeah, I'll just put in my number. Yes. This is my personal number. So if any one of you feels like you need to clarify something, you can definitely give me a ping.
All right. I'll put Khandelwal sir's number as well here. All right. So is this the right number? Please guide me. Yes, it is. Yeah. All right. So thank you so much. So UPSC is all about well-planned strategy where one size does not fit everyone, but everyone has their own suitability and comfort level and perceptions to go ahead. So thank you so much, sir. Thank you so much, Sushil ji. Thank you so much, Khandelwal sir ji. It was really grateful for you to be here and your in-depth explanation for every point and the concern to add-ons for every point really means a lot for everyone here. Thank you. Yeah. Thank you, Harsha. Thank you, sir. Thanks a lot, everyone, for hearing us out. Thank you. Thank you, Balkishan, Harsha, and Sushil for arranging this beautiful, beautiful session for IS aspirants. Thank you very much. All right. So I think the list goes on. The pura session, pura contentful bhara hua hai. We can still go on and on. But I suppose let us conclude here with a very positive vibe, with a very positive spirit, thanking all the candidates, all the speakers, and of course, as mentioned, these two academies who have supported this session to be a successful one. So thank you so much. Here we conclude the session. So sir, should we conclude? Okay, thank you. All right. Thank you so much.